खावा إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں آپ سب بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں ہمارے آج کے اس تجارت کے اسلامی اصول کے ورکشاپ میں. ہم آج انشاءاللہ اس مختصر سے وقت میں کوشش کریں گے کہ بہت ہی جامع اور کانسنٹریٹڈ ورکشاپ کنڈکٹ کریں انشاءاللہ, جس کے اندر بہت ساری اہم باتیں اور اہم چیزیں روزمرہ تجارت کے تعلق سے. اور میں آپ سب کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی یہ سمجھ جی ہاں, کچھ کسی وجہ سے میری آواز چلی گئی تھی, آواز یعنی مائک کی آواز. تو جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ورکشاپ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو بڑی بڑی تجارتیں کرتے ہیں, تو میں آپ کو بتاؤں کہ چاہے ایک چھوٹی سی چیز خرید رہے ہیں, چاہے روزمرہ کا دودھ پاؤں وغیرہ کچھ بھی خرید رہے ہیں, یا بڑا بزنس ڈیل کر رہے ہیں, تجارت کے جو اسلامی اصول ہے وہ اصولوں کو جاننا ضروری ہوتا ہے تاکہ ہم غفلت میں نہ پڑ جائیں, تاکہ ہم غلطی نہ کر بیٹھیں. میرے برادرز اینڈ سسٹرز, آج کا جو زمانہ ہے, یہ زمانے میں کیوں اتنا ضروری ہے یہ موضوع سیکھنا اور یہ موضوع جاننا کیوں ضروری, میں آپ کو صرف تعارف کے طور پر چند باتیں بتانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وارن کیا تھا, خاص وارن کیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لکل امتین فتنتن, ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے, ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے جو خصوصی طور پر سب سے بڑا اور مشکل امتحان اس امت کا ہوتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فتنت امتی المال, میری امت کا فتنہ مال ہے. اس امت کا فتنہ کیا ہے؟ مال ہے. یعنی مال کا فتنہ ایک بہت ہی خطرناک فتنہ ہے. اور آج آپ دیکھیے جس طرح سے ٹریڈ, کامرس, بزنس نے جو آج ڈیولپ ہوا ہے, جس طرح سے سارے طرح کی جو الگ الگ طرح کے فائنینشیل انسٹرومنٹس, الگ الگ طرح کے مینیپولیشنز, الگ الگ طرح کے شکلوں میں جو سود آتا ہے آج, تو جتنا آج پروگرس ہوا ہے شاید کسی زمانے میں ہوا ہوگا. اور جتنا پروگرس ہوا ہے, جتنی ساری چیزیں بڑھی ہیں, اتنے زیادہ فتنے, اتنے ساری خطرناک چیزیں بھی سامنے آئی ہیں. ہم دوسری چیز یہ دیکھتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, وہ اپنے خلافت کے دور میں کہا کرتے تھے لا یبیع فی سوقنا الا من قد تفقہ فی الدین, ہماری بازاروں میں وہی لوگ تجارت کریں گے جو دین کی سمجھ رکھتے ہیں. مطلب انہوں نے تو اپ فرنٹ کلیئر کٹ رول رکھا تھا کہ ہماری بازار میں آپ کو بزنس کرنا ہے اگر تو آپ کے پاس دین کی سمجھ ہونی چاہیے, شریعت کی سمجھ ہونی چاہیے, آپ کے پاس علم ہونا چاہیے کیا چیز صحیح ہے, کیا چیز غلط ہے, کیا چیز حلال ہے, کیا چیز حرام ہے, یہ کلیئر کٹ آپ کے پاس علم ہونا چاہیے. اور میرے بھائیوں, میری بہنیں, اس حدیث سے آپ دیکھیے کہ ایک تاجر کے لیے کتنا بڑا, کتنی بڑی پاسبلٹی ہے. آپ دیکھیے حدیث بہت ہی پیاری حدیث ہے, سنن ترمذی میں ہے, حدیث صحیح سند سے ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التاجر صدوق الامین, ایک تاجر جو سچا ہے, امانتدار ہے, مع النبیین و صدیقین و شہداء, نبیوں کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, شہیدوں کے ساتھ ہوگا. ایک تاجر جو سچا ہے, صرف امانتدار ہے, تو وہ اسے کیا ملے گا؟ نبیوں کے ساتھ. بھائی صاحب آپ کون ہو؟ آپ نے کیا کیا؟ میں تاجر تھا. نبیوں کے ساتھ, شہیدوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ ایک تاجر بھی ہوگا. کیا کیا اس نے؟ مع النبیین و صدیقین و شہداء, نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ ہوگا. تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز, آپ اس بات کو دیکھیں آپ, اور کتنی بڑی چیز ہے یہ. ہم اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صرف ایک سچے اور اچھے تاجر بن کر بھی کتنا بڑا درجہ ایک شخص حاصل کر سکتا ہے. ساتھ ساتھ میں ایک دوسری بات بھی جاننا ضروری ہے کہ اگر تجارت غلط ہوئی اور ہم نے کسی کا حق غلط طریقے سے لیا ہے, تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وارننگ دی کل جسد
नबता मिन सूती फनारु औला भी, हर वो गोश जो हराम कमाई खा के बनता है जहन्नम की आग का हक है उस पर। मतलब जहन्नम की आग आग जलाकर रहेगी हर उस गोश को जो हराम कमाई खा के बना। और गोश तो सिर्फ हमारा नहीं बनता है ना, गोश तो हमारे अलावा हमारे बच्चों का भी बनता है, बीवी बच्चों का भी बनता है। तो कमाई हलाल होना बहुत जरूरी है ताकि हम सब नेकी के रास्ते पर आगे रहें। क्यों? देखिए मेरे भाइयों मेरी बहनें, जो हम खाते हैं ना उसका असर हमारे अमाल पर भी पड़ता है। सही बात यह है कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाया, या अय्युह रसूल कुलू मिन अत्तय्यिबाती वअमलू सालिहन, ऐ रसूलों पाक चीजें खाओ और नेक काम करो। मतलब खाओ भी पाक, और उलमा ने मुफसरीन ने इस आयत की तफसीर में बताया है कुलू मिन अत्तय्यिबात, पाक खाओ, और पाक जब आदमी खाएगा वअमलू सालिहन तो नेक काम करने के भी उसके ज्यादा इम्कान होंगे, और अगर खाएगा गंदी चीज, गलत चीज, हराम चीज, नाजायज चीज तो उसके काम भी वैसे करने के ज्यादा इम्कानात होंगे, क्योंकि जो एक इंसान गिजा खाता है उसका असर उसके अमाल पर भी पड़ता है। वअमलू सालिहन का ताल्लुक कुलू मिन अत्तय्यिबात से है, पाक चीजें खाओ वअमलू सालिहन। अगर आदमी सोचता है मैं खाऊंगा हराम चीजें, गलत चीजें और नेक काम करूंगा, तो ये ऐसे नहीं होता है। कुलू मिन अत्तय्यिबात वअमलू सालिहन दोनों चीज का ताल्लुक है। तो ये तारुफ है, और ये तारुफ के बाद आइए हम आज का टॉपिक स्टार्ट करें। टॉपिक ये है कि तिजारत के सही होने के में, तिजारत की सेहत सही होने में कुछ कंडीशंस है जो कुरान हदीस में हमें मिलते हैं। मतलब चाहे कोई भी तिजारत आप कर रहे हो, कोई भी खरीदो फरोख कर रहे हो, कोई भी बै कर रहे हो, बै हाँ कोई भी तिजारत कर रहे हो, उसके अंदर कुछ कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए। और ये कंडीशंस हम देखते हैं तो मोटे तौर पर अगर जनरल तौर पर बात करें तो छह कंडीशंस है। ये छह कंडीशंस पूरी होनी चाहिए, और ये छह कंडीशंस जानना क्यों जरूरी है मैं आपको बता रहा हूं। मिसाल के तौर पर एक शख्स है बायर, एक है सेलर। हाँ, बायर के पास पैसे हैं, पैसे उसने पेमेंट दिया, और सेलर जो है उसने प्रोडक्ट दिया। ये डेफिनेशन है मुबादलतुल माल बिल माल बितरादी, के माल के बदले में माल जो चेंज होता है, इंटरचेंज होता है रजामंदी से, इसे तिजारत कहते हैं, इसे बै कहते हैं। तो हम क्या देखते हैं कि ये जो तिजारत है इसके अंदर जो माल जो इंटरचेंज होता है, आप गौर से सुनिए, किस वजह से वो माल उस बेचने वाले के लिए हलाल हुआ, किस वजह से वो प्रोडक्ट लेना उस बेचने वाले के लिए हलाल हुआ, आप गौर करिए। मिसाल के तौर पर कोई शख्स है मोबाइल बेच रहा है, अब एक शख्स ने पैसे दिया, दूसरे ने मोबाइल दिया। अब ये मोबाइल अगर मेरे पास आया तो ये हलाल तरीके से आया, हराम तरीके से आया? किसी और का मोबाइल है क्या? ये मेरा है, पैसे दिया है मैंने। पैसे देना काफी नहीं है, पैसे देना काफी नहीं है, दूसरी कंडीशंस भी फुलफिल होना जरूरी है। मतलब अगर वो कंडीशंस फुलफिल नहीं हुई है, अगर वो कंडीशन किसी वजह से फुलफिल नहीं हुई है, तो ये मोबाइल मेरे पास आना हराम हो गया, ये मेरा नहीं है। और वो पैसे जो उस बेचने वाले के पास पहुंचे, वो पैसे उसके हराम हो गए, वो उसके नहीं। मतलब अगर बिजनेस डील कैंसिल हो गया तो ये प्रोडक्ट आना और वो पैसे वहां जाना, ये दोनों के दोनों बातिल हो गए, कैंसिल हो गए। तो ये बात तो देखना और समझना जरूरी है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं छह कंडीशंस, और मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं अगर आप सब ध्यान देंगे, कंसंट्रेट करेंगे, जब मैं रिपीट करने का हूं तो रिपीट भी करेंगे, तो यहां से जाते वक्त तक आपको इंशाल्लाह ये छह के छह कंडीशंस याद हो सकती है इंशाल्लाह। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं, और जो नॉर्मली मैं जितना ज्यादा इंटरेक्टिव बनाता हूं उससे थोड़ा सा कम इंटरेक्टिव अपनी क्लास को बना रहा हूं आज, लेकिन पोल्स रहेंगे, पोल्स दरमियान में रहेंगे, और लास्ट में अगर अल्लाह की मदद से हमने खत्म कर लिया तो लास्ट में हम सवाल जवाब का थोड़ा मौका भी रखेंगे इंशाल्लाह। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, सबसे पहली कंडीशन अतरादी, रजामंदी। रजामंदी ये फर्स्ट कंडीशन है, मतलब रजामंदी से होना जरूरी है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह निसा की आयत है, सूरह 4 आयत नंबर 29, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, एक दूसरे के माल को बातिल तरीके से मत खाओ, इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादी मिनकुम, सिवाय ये कि तुम तिजारत करो आपसी बाहमी रजामंदी से। तो यहाँ पे तिजारत के साथ में अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पे जिस चीज का जिक्र किया वो है बाहमी रजामंदी, अंतरादिम मिनकुम। तो ये रजामंदी जो है ये बहुत जरूरी चीज है तिजारत के अंदर, और हम कुछ मिसालें भी देखेंगे इंशाल्लाह इस बात को समझने के लिए। मतलब बेचने और खरीदने वाले ने जो मुबादलतुल माल बिल माल जो किया, माल के बदले में माल जो इंटरचेंज किया, वो रजामंदी से होना चाहिए। ये फर्स्ट कंडीशन है, रजामंदी जरूरी है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यहिल्लु मालु इम्रिन मुस्लिमिन इल्ला तिबती बिनफसी, कि किसी भी मुसलमान का माल हलाल नहीं होता सिवाय ये कि उसके
तीबी नफ्सी ही उसके दिल की खुशी के साथ मिले, मतलब माल अगर दिल की खुशी के साथ नहीं मिल रही है, भी तीबी नफ्सी उसकी रजामंदी से नहीं मिल रहा है, तो माल हलाल नहीं है। जरा सोचिए मेरे भाई मेरी बहने, कितनी सारे चीजें लोग गलत करते हैं, सिर्फ इस वजह से गलत करते हैं क्योंकि उनको रियली पता नहीं होता है कि वो गलत कर रहे हैं। नहीं तो बहुत सारे लोग हैं जिनके अंदर खैर का इतना जज्बा होता है, इतनी पाबंदी होती है, इतनी परहेजगारी होती है कि वो चाहते हैं कि जिंदगी में हराम के दायरे से बचकर जिंदगी गुजारें, लेकिन उन्हें पता ना होने की वजह से वो दायरा वो पार कर जाते हैं, उन्हें पता भी नहीं होता कि वो पार कर रहे हैं। और आज का मामला ऐसा है कि सूद अलग अलग शक्लों में आता है, जैसे कि हम आज के लेक्चर में भी मुख्तसर देखेंगे, आज के टॉपिक हमारा सूद नहीं है लेकिन मुख्तसर हम देखने वाले हैं। तो यहाँ क्या देख रहे हैं, इल्ला भी तीबी नफ्सी ही, सिवाय ये कि उसके दिल की खुशी के साथ मिले, दिल की खुशी के साथ मिले तो वो जाके हलाल होता है, नहीं तो हलाल ही नहीं हुआ माल। ओके, याद रहेगी बात, आप चाहे कुछ भी कर रहे हैं सामने वाले के साथ, आप अगर इंटरचेंज कर रहे हैं और अगर आपको उसकी रजामंदी के साथ नहीं मिल रहा है, उसके दिल की खुशी के साथ माल नहीं मिल रहा है, हलाल नहीं हुआ माल। देखिए अल्फाज, हदीस के अल्फाज सामने आके, दारकुतनी बहकी की हदीस है, सही अल-जामे में इसकी तहकीक है, हदीस सही सनद से है, ला यहिलु हलाल नहीं है, माल हलाल नहीं है, मालु इमरिन मुस्लिमिन इल्ला बितीबी नफ्सी, उसकी दिल की खुशी के साथ मिले तो हलाल है। ओके, याद रहेगा कहां पे ये बात आती है, मैं चंद मिसालें दूंगा और मुख्तसर वक्त दूंगा कि आप लोग भी कुछ मिसालें दें इंशाल्लाह। उसी तरह अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सुनन इब्न माजा में, इन्नमल बैउ अन तरादिन, तिजारत तो रजामंदी से होती है, तिजारत होती है रजामंदी से होती है। ओके, ये बात याद रहेगी। चलिए, अगर आप ये बात समझ चुके हैं, पहला सवाल आज का पहला पोल, और ये सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, जरा एक मिनट होल्ड करें, आपने सेम से किया यहां से होल्ड करें, यहां चाहिए। ओके, स्क्रीन पे आपके पोल आ चुका है। सवाल ये है कि रजामंदी के साथ अगर सूद का काम करें तो वो जायज होगा ना जायज होगा? हाँ, तो पहला ऑप्शन है अगर रजामंदी के साथ कर रहे हैं तो हलाल है, रजामंदी के साथ कर रहे हैं तो नहीं, और नंबर दो नहीं जायज नहीं है। आपको जो सही लगता है वही वोट करें और करें, इसमें पार्टिसिपेट करें, इससे क्या होगा कि सही गलत जो भी मालूम तो पड़ेगा इंशाल्लाह, कम से कम पता तो चले कि हाँ मुझे जो पता था सही पता था गलत पता था, कोई आपकी गिरफ्त नहीं करने वाला है। हाँ, तो इसमें शर्माए ना, और कई बार ये शर्माना एक शख्स को इल्म से दूर कर देता है। हाँ, इस चीज में इल्म के मामले में शर्माना इस चीज में। तो चलिए वोट करिए, 3 सेकंड दे रहा हूं, 3, 2, 1 एंड पोलिंग रिजल्ट्स आपके स्क्रीन पे आए हैं, और हम देख रहे हैं कि रिजल्ट्स ये है कि 92% लोगों ने कहा कि जायज नहीं है, और 8% लोगों ने कहा अगर रजामंदी से करें तो जायज है, और सही जवाब क्या है, सही जवाब ये है कि जायज नहीं है, क्योंकि 6 कंडीशंस हैं, मैंने बताया आपको उसकी 6 शर्तें हैं, ये तो पहली शर्त है रजामंदी, बाकी और भी शर्तें हैं। तो रजामंदी के साथ कोई चोरी करे, चोरी तो रजामंदी से नहीं होती है, रजामंदी के साथ कोई सूद का काम करे, जुए का काम करे, कोई भी हराम किस्म की तिजारत करे, तो रजामंदी ही काफी नहीं है। हाँ, रजामंदी ही काफी नहीं है, रजामंदी के अलावा हलाल भी होना जरूरी है इंशाल्लाह, हम लोग जैसे कि आगे देखने वाले हैं, लेकिन रजामंदी पहली शर्त जरूर है, पहली शर्त रजामंदी, आप लोग याद रखेंगे। अब मैं आपको मिसालें दे रहा हूं, जैसे बाज दुकानों में कभी कभार ऐसा होता है दुकानदार बहुत खोल खोल के माल दिखा रहा है, दिखा रहा है, दिखा रहा है, फिर कहता है अभी तो कुछ तो लेना पड़ेगा, अभी कुछ तो लेना पड़ेगा, मैंने इतना बताया है, कुछ तो लेना पड़ेगा। अब आप सोचो कि सामने वाला अगर ले ले, लेकिन इल्ला भी ती भी नफसी ही नहीं है अगर, तो फिर क्या होगा, माल हलाल नहीं होगा, ले लेगा हो सकता है सामने वाला प्रेशर में आके ले ले, लेकिन सही नहीं होगा। उसी तरह बास कस्टमर्स को देखा गया है, कस्टमर्स क्या कहते हैं, कहते हैं अभी नहीं, तुम ये दे ही दो, दे ही दो, दे ही दो, नहीं ये दे दो, इतने में ही दे दो, ये 1000 में ही दे दो, 500 में ही दे दो। अब वो सामने वाला कभी कभार दुकानदार दे दिया लेकिन रजामंदी से नहीं दिया, तो फिर क्या होगा, ला यहिल्लु मालु इमरिन मुस्लिमिन, वो मुस्लिम का माल हलाल नहीं हुआ। हाँ, और हम देखते हैं कि बाज हदीसों से ये भी पता चलता है, मैं आप सबको ये बात बता दूं कि कई बार मुस्लिम की बात खास ताकीद के लिए दी हुई होती है, खास ताकीद के लिए, लेकिन ये मतलब नहीं कि गैर मुस्लिम के साथ गलत व्यवहार कर सकते हैं या गलत डीलिंग्स कर सकते हैं, ऐसा नहीं। मैं आपको एक हदीस दलील के तौर पे बताता हूँ, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल मुस्लिमु मन सलिमा मुस्लिमूना बिलिसानिही व यदीही, मुस्लिम वो है जिसकी जुबान से और उसकी हाथों से मुसलमान महफूज रहते हैं। लेकिन ये सेम हदीस इन अल्फाज के साथ भी मिलती है, अल मुस्लिमु मन सलिमा नास बिलिसानिही व यदीही, मुस्लिम वो है जिसकी जुबान से उसके हाथों से सारे लोग महफूज होते हैं। सलीमन नास एक में हदीस में आया मुस्लिमून, एक हदीस में आया सलीमन नास। और इस्लाम ने जुल्म से रोका और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तकू दावत अल मज़लूम व इन काना काफिरन, मज़लूम की बद्दुआ से बचो चाहे वो गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, चाहे वो काफिर ही क्यों ना हो, क्योंकि उसके और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं है। मतलब जुल्म तो किसी पे नहीं करना है ना, नाइंसाफी तो किसी पे नहीं करना है, ज्यादती तो किसी पे नहीं करना है, अगर किए तो पेमेंट करना पड़ेगा कयामत के दिन। तो हम क्या देख रहे हैं कि ये एक बुनियादी कायदा हमें मिल रहा है और ये देखते हुए हम आगे बढ़ते हैं। पहला पॉइंट याद रखिए रजामंदी, रिपीट करते रहिए। अब मैं आप सबको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं, इसे कहते हैं खियार अल मजलिस। क्या है मामला? अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपकी स्क्रीन पर है, आप देखिए हदीस को। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल बयअ बिल खियार मा लम यतफर्रका, बेचने और खरीदने वाले के पास इख्तियार होता है तब तक जब तक ये दोनों अलग ना हो जाए, जब तक दोनों अलग ना हो जाए तब तक उनके पास इख्तियार होता है, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। ये क्या मामला है? देखिए एक बेचने वाला एक खरीदने वाले आए और बात करते हैं, प्रोडक्ट बताया जाता है, पैसे इंटरचेंज होते हैं। हमारे यहां इंडिया में सिस्टम ये है, एक बार पैसे गले में गए उसके बाद नहीं निकलेंगे, हो गया बिजनेस खत्म। अब वो पैसे मेरे हो गए, मेरे गले में आ गए, अब आपने दे दिया है, अब आप वहां मांग नहीं सकते। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस की रोशनी में आप में से कौन देख के बता सकता है कि ये हदीस और यहाँ का जो कल्चर है ये दोनों में एक कॉन्ट्रडिक्शन है? छोटा कॉन्ट्रडिक्शन है लेकिन है। आप में से कौन इस सवाल का जवाब बता सकता है? मैं जी जो लोगों ने हाँ अभी मैं दे रहा हूं आस्क टू अनम्यूट, जी कौन जवाब दे सकता है? अनम्यूट करिए, मैंने दो तीन लोगों को अनम्यूट किया। अगर रजामंदी नहीं हो तो, अगर रजामंदी नहीं हो तो ओके नहीं, बात वाजे नहीं है, जरा फिर से और क्लियर करें। जी क्विकली बताइए, बहुत कम वक्त है हमारे पास आज, बड़ा लंबा सिलेबस आज कवर करना है, नहीं तो मैं बता दूंगा। तीन चार लोगों को मैंने अनम्यूट ऑप्शन दिया है, ठीक है। अलग होने से पहले हमारे पास ऑप्शन रहता है कि हम सौदा कैंसिल करना चाहते हैं, हमारा एडवांस वापस दे दो। लेकिन अपने यहाँ का कंसेप्ट ये है कि अब सौदा हो गया, आप भले ही अलग नहीं हुए, आपने पैसे दे दिए लेकिन आप वापस नहीं ले सकते पैसे। वेरी गुड, माशाल्लाह, वेरी गुड। देखिए अल्फाज पे गौर करिए, मालम ये तो फर्रका, जब तक दोनों अलग ना हो जाए। उलमा ने इस हदीस के समझाया यहाँ पे बदनों का मतलब बॉडी फिजिकली अलग होने की बात हो रही है, फिजिकली अलग होने की बात हो रही है। मतलब मिसाल के तौर पे कस्टमर दुकान में आया, देखा अच्छा लगा, ये पैसे लीजिए, अभी बैठा है देख रहा है कहा नहीं मेरा माइंड चेंज हो गया, मुझे पैसे वापस दे दीजिए। क्या वो वापस मांग सकता है? इख्तियार है उसके पास? हाँ है। किसने दिया ये इख्तियार? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। इस्लामिक फाइनेंस के अंदर, इस्लामिक तिजारत के अंदर उसे ये इख्तियार दिया गया है, उसे तब तक इख्तियार दिया गया है मालम यतफर्रका, जब तक अलग ना हो जाए। मतलब ये जो रजामंदी की बात है ये कहां तक होगी? ये रजामंदी की बात जब तक खियार अल मजलिस से कहते हैं, मतलब इख्तियार जो मजलिस का इख्तियार है जब तक वो खत्म ना हो जाए तब तक उसके पास चॉइस है कि वो उस डील को कैंसिल कर दे। ये इस्लाम ने हक दिया है, जो हर मुस्लिम ताजिर को ये हक अपने कस्टमरों को देना चाहिए, हर मुस्लिम कस्टमर ताजिर को ये राइट देना चाहिए अपने कस्टमर्स को, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राइट दिया और हमने ईमान लाया है उन पर, हमने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ईमान लाया है, तो हमारे लिए जरूरी है कि हम इस चीज को पूरा करें। मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, इस बात का हम ख्याल रखें। एक चीज, एक मिसाल जो यहाँ दिखती है वो लोगों की मिसाल जो हस्बैंड्स अपने बीवी का माल समझते हैं, बीवी का माल तो अपना, इख्तियार बीवी की रजामंदी, बीवी की रजामंदी, अगर बीवी रजामंदी से अगर अपने शौहर को माल दे दे अपना, तो शौहर के हलाल है हराम है? आप बताइए, आपसे बताइए कौन बताएगा? अगर बीवी अपनी रजामंदी से, हाँ रजामंदी से चॉइस अपना माल दे तो क्या हलाल है कि नहीं? मैं तीन चार लोगों को अनम्यूट ऑप्शन दिया हूँ, रजामंदी से हलाल है। हलाल है। अच्छा ये बताओ
बीवी अगर रजामंदी से ना दे तो बीवी का माल तो अपना ही होता है ना कि नहीं होता है? नहीं होता। नहीं। क्या प्रूफ है? इसका प्रूफ क्या है कि बीवी का माल अपना नहीं होता? अगर इंडिया में आप किसी को बोलोगे कि बीवी का माल तुम्हारा नहीं है तो लोग बोलेंगे क्या बात कर रहे हो, मतलब जो चीज जिसकी होती है उसी की रहती। बिल्कुल सही, जो चीज जिसकी होती है उसी की होती है। और इसमें आप ये देखिए कि अगर बीवी का माल अपना है तो ये बताओ बीवी के इंतकाल के बाद आप में से कौन जवाब दे सकता है? मैं हाथ क्लियर कर रहा हूँ या चैट में जवाब दीजिए, ये सवाल का जवाब चैट में दीजिए कि आप में से कौन बता सकता है कि बीवी के इंतकाल के बाद बीवी की प्रॉपर्टी में से कितना शौहर को मिलेगा? हाँ, कितना मिलेगा शौहर को? आप में से कौन जवाब देगा? जी एक जवाब आ रहा है, कुछ नहीं गलत जवाब हाँ, और सही जवाब रिमशा, सिस्टर रिमशा ने दिया है। नहीं वो भी गलत जवाब है उनका। ओके, कुछ लोग दे रहे हैं कि बीवी की प्रॉपर्टी में से 1/8, नहीं गलत जवाब है, 1/8 नहीं, हाफ जिन्होंने कहा बिल्कुल सही, हाफ एंड 1/4। सही जवाब ये है कि बच्चे अगर नहीं है तो आधी प्रॉपर्टी है शोहर की, और बच्चे है तो 1/4 है, यानी कि पूरा माल तो नहीं हुआ, वो भी इंतकाल के बाद। इंतकाल के बाद बीवी की प्रॉपर्टी में से आधी प्रॉपर्टी शोहर की है, अगर बच्चे नहीं है तो, बच्चे हैं तो 1/4। तो जो लोग ये समझते हैं बीवी का माल अपना है, ये बिल्कुल गलत सोच है, बल्कि ये मामला है कि शोहर को तो देना है, क्या देना है? मेहर देना है हाँ शोहर को। जी जस्ट मिनट, साउंड प्रॉब्लम कुछ आ रहा है, मैं सॉल्व कर देता हूँ। कौन सा लेना है? माइक टेस्टिंग, अल्हम्दुलिल्लाह, माइक टेस्टिंग। ओके कंटिन्यू कर रहा हूं। तो यहां पे बात यह है कि उल्टा अगर बीवी का माल खुद का है तो बीवी की इंतकाल के बाद शोहर को आधा पाव क्यों मिलेगा अगर बीवी का माल उसका ही है? उसी तरह शोहर को तो उल्टा मेहर देना है बीवी को, यानी कि प्रॉपर्टी में इजाफा होगा और बीवी के ऊपर अखराजात में शोहर को खर्चा करना है, मतलब खर्चा करना है किसे? शोहर को खर्चा करना है। और बाज लोग ये कहते हैं कि बीवी सदका नहीं दे सकती शोहर की इजाजत के बगैर, ये बात भी अगर आप दलाइल की रोशनी में देखें ऐसी नहीं है, बीवी सदका कर सकती है, अपने माल में से सदका कर सकती है, उस पर पाबंदी उसमें नहीं है, वो माल में उसका इख्तियार है, उसका चॉइस है, और अगर वो रजामंदी से अपने शोहर को दे तो वो हलाल है, लेकिन किसी तरह का प्रेशर लगाकर अगर कोई शोहर ले रहा है, इल्ला बितीबी नफ्सी, अगर नफ्स की रजामंदी नहीं है तो जाहिर सी बात है वो माल उसके लिए हलाल नहीं है, ये डरने वाली बात है। इसमें हम एक और चीज देखते हैं कि ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में ये होता है कि बेटे की का माल होता है, बेटे का माल, और वालिद साहब ये समझते हैं कि बेटे का माल तो मेरा ही है, ये मेरा बेटा है, बेटे का माल मेरा है। इस ताल्लुक से एक तफसील है जो बाद में आने वाली है, लेकिन जनरल तौर पर बेटे का माल बेटे का है, उसका अगर माल वो रजामंदी से दे तो अलग बात है, लेकिन अगर रजामंदी नहीं है तो फोर्स करके लेना सही नहीं है जैसे कि हमें मिल रहा है। तो ये चंद मिसालें ताकि हम इस बात को समझ लें। एक बहुत ही खतरनाक मिसाल आपकी स्क्रीन पे आई है। क्या होता है, मान लीजिए आप कोई कंपनी में काम कर रहे हैं और कंपनी के मालिक ने, आपके बॉस ने आपके पास एक रकम रखी है कोई काम के लिए, कोई खर्चे के लिए, कोई अमानत के तौर पर, या किसी ने भी आपके पास कुछ पैसे रखे, और अगर मान लो कि आप कोई चैरिटी खिदमत खल का काम कर रहे हो, किसी ने ट्रस्ट में पैसे दिए हैं, ट्रस्ट में पैसे दिए हैं, वो पैसे आपके पास है, तो आप ये देखिए ये पैसे उनकी रजामंदी के बगैर आप खुद के काम के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते। लोग क्या समझते हैं कि उनका पैसा मेरे पास पड़ा है, अब मैं इसे अपने तौर पे कैसे भी चाहूं इस्तेमाल करूं, लोग ये समझते हैं, और ये समझते हैं कि बस मैं वापस डाल दूंगा बाद में, है ना, मैं डाल दूंगा वापस, तो नहीं चलेगा ये। और मैंने ये टॉपिक को उलमा इकराम से भी डिस्कस किया तो उनका यही कहना है कि अगर आदमी ये सोच भी रहा है कि वो तो इजाजत दे ही देंगे तो भी नहीं चलेगा, इजाजत दे देंगे तो ले लो इजाजत, इल्ला बितीबी नफ्सी अंतरादिम मिन्हुम, आपस में रजामंदी के साथ ये काम हो सकता है, वो पैसा अगर इजाजत ले ले कि क्या मैं अपने पर्सनल काम में इस्तेमाल कर सकता हूं, मैं वापस डाल दूंगा। मान लो किसी ने आपके पास कुछ पैसे रखे चैरिटी करने के लिए, और अगर आप कहें कि चैरिटी से पहले मैं क्या अपने पर्सनल काम के लिए इस्तेमाल कर सकता हूं, आप वाजे तौर पर मांगो, और नहीं है तो नहीं इजाजत है, वो पैसा जिस मकसद के लिए दिया गया है उसी मकसद के लिए अलग ही रहेगा, उसमें कुछ भी चेंज करने की इजाजत नहीं है। उलमा ने इस तालुक से बहुत सख्त फतवे दिए, अगर आप शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह और कई सारे उलमा के अगर फतवे देखो इस तालुक से, बहुत स्ट्रिक्ट फतवे है
कि वो पैसे में जरा भी इजाजत नहीं है कि आप उसके अंदर लो और वापस डालो, यहां तक कि जिनके पैसे थे आप उनसे इजाजत ना ले लें। हाँ, ये चंद मिसालें ताकि हम सब अपना मुहासबा कर लें, अपना जायजा ले लें और ये चीज देख लें। अब एक सवाल आप सबके लिए आ रहा है, सवाल ये है कि बाज लग्जरी गुड्स होते हैं, लग्जरी गुड्स, वो गुड्स में बहुत अच्छा प्रॉफिट मार्जिन होता है। यानी आप देखेंगे यहाँ पे नोटों की गड्डियां मैंने थोड़ी ज्यादा डाल दी है इसमें, ये बताने के लिए कि इसके अंदर ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन होता है। सवाल ये है आप सबके लिए कि लग्जरी गुड्स में ये जो हाई प्रॉफिट मार्जिन के साथ बेचना, ये जायज है कि नहीं जायज है? मतलब क्या है, बाज लोग कहते हैं प्रॉफिट मार्जिन इतना लेना जायज नहीं, हलाल नहीं है। आप लोगों को क्या सही लग रहा है, वो जो सही लगता है वही जवाब दीजिए। कैसे लग्जरी गुड्स में जहां ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन हो वहां ये ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन लेना हलाल है कि नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन ये है, अगर रजामंदी दोनों की है तो हलाल है, और सेकंड है कि नहीं जायज नहीं है, आपको जो सही लगे वो जवाब दीजिए। हाँ, आपकी स्क्रीन पे दोनों ऑप्शन है और मैं देख रहा हूं कि इसमें कॉफी कॉम्पिटिशन चल रहा है दोनों ऑप्शन में। जो आपको सही लगता है वो आप लोग वोट करें, मैं आपको 3 सेकंड दे रहा हूं। 3, 2, 1 एंड पोलिंग। रिजल्ट्स आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं और आप सब में 67% लोगों ने कहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं, 67% लोगों ने कहा है कि अगर रजामंदी है तो हलाल है, और 34% ने कहा है कि नहीं जायज है। तो देखते हैं सही जवाब क्या है, 67 या 33। और सही जवाब यह है कि रजामंदी है दोनों की तो हलाल है। जी हाँ, रजामंदी है तो हलाल है, लेकिन ज्यादा प्रॉफिट लेने की इजाजत है, ब्लैक मार्केटिंग करने की इजाजत नहीं है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यहतकिरु इल्ला खातिन, कि कोई इहतिकार, इहतिकार का मतलब होर्डिंग कहते हैं, होर्डिंग यानी ब्लैक मार्केटिंग, जैसे होता है ना कोई जरूरत का सामान मार्केट में सप्लाई खत्म कर देते हैं, भाव बढ़ा देते हैं, तो ये जो चीज करने वाला है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये कोई नहीं करेगा, इल्ला खाती, सिवा खताकार करेगा। खताकार जो इंसान होता है, जो गलत इंसान होता है, वही ये काम करेगा। तो ब्लैक मार्केटिंग करके भाव बढ़ाने की इजाजत नहीं है, इसीलिए यहाँ पे वाजे किया गया था लग्जरी गुड्स, यानी नेसेसिटी के गुड्स के लिए ये कायदा नहीं है। दूसरी चीज, ज्यादा प्रॉफिट लेने के लिए कई बार लोग झूठ बोलते हैं। हाँ, कई बार लोग झूठ बोलते हैं, झूठ बोलने की इजाजत नहीं है, चीटिंग की इजाजत नहीं है, मतलब चीटिंग करके, धोखाधड़ी करके, झूठ बोल के ज्यादा प्रॉफिट लेना अलाउड नहीं है। लेकिन सच बोल के अगर कोई काम कर रहा है, ब्लैक मार्केटिंग नहीं कर रहा है, चीटिंग नहीं कर रहा है, तो क्या ज्यादा नफा ले सकता है? तो मेरे भाइयों मेरी बहनें, क्या आप ताजिर के लॉस पे लिमिट लगा सकते हैं कि उसको अगर नुकसान होना 5% से ज्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए, ऐसा लॉस पे लिमिट लगा सकते हैं? 5% से ज्यादा नुकसान ना हो, 10% से ज्यादा नुकसान ना हो, 15% से ज्यादा नुकसान ना हो, नहीं लगा सकते? उसका लॉस 100% भी लॉस हो जाए, उससे ज्यादा भी लॉस में चले जाए, यानी जितना कैपिटल था उससे ज्यादा कर्जे में जाके लॉस में चले जाए, सब कुछ होता है बिजनेस में। जिस तरह से हम लोग लॉस पे लिमिट नहीं लगा सकते हैं, शरीयत में ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट पे लिमिट लगाई गई है। हाँ, धोखाधड़ी पे लिमिट है, धोखाधड़ी मत करना, ब्लैक मार्केटिंग मत करना, झूठ मत बोलना कि भाई, जैसे अगर मान लो कोई प्रोडक्ट को बढ़ा चढ़ा के भी बोलना है कि ये प्रोडक्ट का भाव बढ़ा के बताना है, तो फिर कुछ भी उसके बारे में कहानी बतानी पड़ेगी, तो वो नहीं कर सकते। हाँ, तो आप ये देखें कि ये चीज देखें कि इस बारे में मैं बता ये रहा हूं कि ये सब चीजें जायज नहीं, उसके साथ में अलाउड है। हाँ, तो ये हम देख रहे हैं रजामंदी के साथ। जी, हम आगे बढ़ते हैं। सेकंड पॉइंट, रजामंदी होना जरूरी। फर्स्ट पॉइंट याद रहेगा इंशाल्लाह, जिंदगी भर याद रखिए, खरीदो फरोख करना है तो। और जो लोग यहाँ पे ऐसे हैं, अगर कोई जो जिंदगी में कुछ खरीदने वाले नहीं है, बेचने वाले नहीं है, पाव हो, चाय हो, बिस्किट हो, चॉकलेट हो, कुछ भी खरीदो फरोख जिंदगी में नहीं करने वाले, तो उनके लिए टॉपिक पूरा वेस्ट है, ये टॉपिक उनके लिए याद करना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर आप कुछ ना कुछ खरीदो फरोख करते रहोगे, तो फिर आपके लिए ये टॉपिक 6 के 6 कंडीशन इंशाल्लाह जरूरी है कि आप चेक करें। हाँ, चेक करें इंशाल्लाह। सेकेंड चीज, के बेचने और खरीदने वाले दोनों के अंदर तसर्रुफ करने का, उनके अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए, कंपीटेंस होनी चाहिए, कंपीटेंस होनी चाहिए कि दोनों के दोनों खरीदो फरोख कर सकते हैं। मतलब मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। मिसाल ये है, जी मिसाल ये है कि मान लो कि छोटा सा बच्चा, ये देख रहे हैं आप फोटो में, मैं आपको ये मिसाल दे रहा हूं, ये बच्चा अगर है
और एक भिखारी आता है, भीख मांग रहा है और बहुत मुस्तहिक दिख रहा है बच्चे को, और वो बच्चा उसे कन्विंस होकर अपनी माँ की पर्स उठा के भिखारी को दे देता है, तो क्या कहेंगे हम? सही है गलत है? हाँ सही है गलत है? हम क्या कहेंगे? हम यही कहेंगे कि भाई वो बच्चा है, उसको नहीं समझ में आया, तो क्या उस भीख मांगने वाले के लिए मुनासिब होगा कि वो ले ले पर्स? बोले बच्चे ने दिया मुझे रजामंदी से, दिया रजामंदी की कंडीशन पूरी है। एक दूसरी कंडीशन भी है आगे आने वाली है जिसमें पूरी नहीं हो रही है, लेकिन आप बच्चे ने दिया वो लेना क्या जायज है? तो हम ये देखते हैं वो बच्चा है, उसको नहीं समझ है, हाँ उसको नहीं समझ है, वो लेना जायज नहीं है। मिसाल मैंने क्यों दी ताकि हम इस मौजू को समझें। आप देखें कुरान की आयत है सूरह निसा की सूरह 4 आयत नंबर 6, अल्लाह ताला ने फरमाया वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगु निकाह, यतीम को परखो, यतीमों को परखो यहां तक आके वो निकाह की उम्र तक पहुंच जाए, यानी कि बुलुगत तक पहुंच जाए। मतलब बुलुगत की जो एज है ना इस्लाम में, बुलुगत के अंदर जो उसकी निशानियां हैं, जो उसकी उसकी वो मामला है, उसकी जो साइंस है, और बुलुगत के अंदर लास्ट लिमिट है 15 साल। 15 साल के बाद भी कोई बालिग नहीं हुआ ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन पहले भी बालिग हो जाते हैं हाँ, जो उसके सारे साइंस आ जाए। तो हमारा वो टॉपिक नहीं है, हम टॉपिक पे फोकस कर रहे हैं। तो हत्ता इज़ा बलग निकाह, यहाँ पे पहली चीज जो जिक्र है बलग निकाह, यहां तक आके वो निकाह की उम्र पर तक पहुंच जाए, यानी बुलुगत तक पहुंच जाए। फइन आनस्तुम मिन्हुम रुश्दन, अगर तुम्हें उनमें रुश्द मिले, साउंड जजमेंट मिले, समझदारी मिले, सूझबूझ मिले, फतवा इलैहिम अम्वालहुम, तो उनके माल को उनके पास लौटा दो। तो यहाँ पे दूसरी चीज भी जिक्र है, एक चीज तो बलग निकाह बुलुगत की उम्र, और दूसरी चीज रुश्द मतलब सूझबूझ समझ, मतलब अगर उनके अंदर वो सूझबूझ और समझ है, जजमेंट है, रुश्द है, तो फिर उनके माल को उनके पास लौटा दो। मतलब यतीम का माल कोई जिम्मेदार संभाल रहा है, वो उसे कहा गया है कि तुम उसको परखो, वो यहां तक आगे बुलुगत की उम्र पे पहुंच जाए, अगर समझदारी मिले तो उनका माल उनके पास लौटा दो। तो ये हमने देखा कि ये कायदा है, और ला युतमा बादल इख्तिलाम, इख्तिलाम के बाद कोई यतीम नहीं होता, मतलब यतीम भी जो लफ्ज है वो अप्लाई किया जाता है यहां तक आके वो बुलुगत की उम्र पे पहुंचे। मुझे पता है कि बाज़ उलमा इकराम ने ये भी कहा है कि रुश्द मेन है और इसके अंदर बुलुगत मेन बात नहीं है, बुलुगत नहीं भी हो रुश्द है सूझबूझ है तो उसे लौटा दिया जाएगा, लेकिन तीन की कलमें उठा ली गई है, और तीन की कलम के अंदर अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो तीन की कलमें उठा ली गई है उसमें क्या है, अनसबी हत्ता याकिल, मतलब अमाल जो लिखे जा रहे हैं ना, नेक अमाल लिखे जा रहे हैं, गुनाह लिखे जा रहे हैं, तो ये तीन के अमाल नहीं लिखे जा रहे हैं, उनमें से एक बच्चा है यहां तक आके आकिल, यहां तक आके उसके अंदर समझ आ जाए। और इसके लिए यही उलमा ने बताया हत्ता याकिल का मतलब ये है कि उसके अंदर मैच्योरिटी की एज बुलुगत तक वो पहुंच जाए। तो ये दलायल है कि बुलुगत और रुश्द ये दो चीजें हैं, बुलुगत भी हो रुश्द भी हो, बाज़ उलमा कहते हैं बुलुगत जरूरी नहीं है। अब किन के ट्रांजैक्शन वैलिड नहीं, हम चार अलग अलग कंडीशन देख रहे हैं। एक है कि बहुत छोटा बच्चा, एक बहुत छोटा बच्चा है जो मुमय्यिज नहीं है। व्हाट इज मुमय्यिज? एक होता है मिसाल के तौर पर बुलुगत तक नहीं पहुंचा, बुलुगत तक नहीं पहुंचने वाले बच्चों में दो टाइप के बच्चे हैं, ऐसे बच्चे बहुत छोटे हैं जिनके अंदर कोई समझ बूझ नहीं, और ऐसे बच्चे जो मुमय्यिज है, सबीउल मुमय्यिज, मुमय्यिज यानी फर्क कर पाते हैं, उनको फर्क समझ में आने लगा है, हाँ फर्क समझ में आने लगा है, कुछ सूझबूझ आने लगी है। तो मुमय्यिज हो गए तो क्या रूलिंग है, बहुत छोटा बच्चा है तो क्या रूलिंग है? बहुत छोटे बच्चों के ताल्लुक से बाज़ उलमा इकराम कहते हैं कि उनका कोई खरीदो फरोख सही नहीं, लेकिन बाज़ उलमा इकराम ने इजाजत दी है छोटे अमाउंट, जैसे चॉकलेट लेने चला गया बच्चा, और अंडरस्टूड है कि उसके वली की इजाजत के साथ वो वहां है, मतलब वकील की हैसियत से, मतलब वो खुद के इख्तियार के बेसिस पे नहीं है, उसके भेजने वाले की तरफ से है, उसके अब्बा ने भेजा है जाओ बेटा 10 रुपए की चॉकलेट ले लो, तो वो छोटा सा बच्चा है वो आया 10 रुपए की चॉकलेट दे दो, आइसक्रीम का कोन दे दो, तो वो उतना ट्रांजैक्शन कर सकता है, उससे ज्यादा नहीं, और वो भी जहां पर उसके जिम्मेदार की इजाजत अंडरस्टूड है, छोटा बच्चा। अगर वो मुमय्यिज बन चुका है, सभी मुमय्यिज, उससे बड़ा उसका क्या है, हम लोग देख रहे हैं क्या है, हम देख लेते हैं। तीन टाइप के ट्रांजैक्शन होते हैं सभी मुमय्यिज के ताल्लुक से। एक है जिसमें टोटल फायदा है, जैसे किसी ने हदिया दिया, गिफ्ट दिया, फायदा है ना, हदिया मिल रहा है, कुछ जा रहा नहीं है। कुछ है जिसमें टोटल नुकसान है, जैसे सदका देना, मतलब नुकसान से एतबार से, आखिरत के एतबार से नुकसान नहीं है, लेकिन दुनियावी माल के एतबार से जा रहा है, सदका देना, हदिया देना, और
किसी को कर्जा देना, इसके अंदर क्या है, माल जा रहा है, यानी कि टोटल माली एतबार से उसके लिए नुकसान है। तो जहां पे टोटल फायदा है इजाजत है, जहां टोटल नुकसान है इजाजत नहीं है, वो नहीं कर सकता है। और जहां पे मुकम्मल फायदा या नुकसान नहीं है, मुकम्मल फायदा नुकसान नहीं है, तो छोटा अमाउंट है तो गार्डियन की इजाजत के साथ वो कर सकता है, बड़ा अमाउंट है तो गार्डियन की इजाजत के बगैर नहीं कर सकता। मतलब क्या कि क्या गाड़ी जाके खरीद सकता है सभी मुमैस के, मैं कार खरीदने आया, मैं प्रॉपर्टी खरीदने आया हूँ, तो वो छोटा बच्चा है तो नहीं। उसके अंदर हम देखते हैं कि बुलूगत तक भी पहुंच जाए तो तब जाके वो अपने फादर के, अपने वली के जो उसके जिम्मेदार है, उसके गार्डियन है, उनके बगैर भी वो ट्रांजैक्शन कर सकता है, उसके अंदर रुश्द भी है और बुलूगत भी है। लेकिन अगर नहीं है तो फिर उसे उस उनके अंडर में ही रहकर ट्रांजैक्शन करना होगा, और बड़े अमाउंट का नहीं कर सकता है, छोटे अमाउंट का कर सकता है। बड़े अमाउंट का करने में वो वकील की हैसियत से जाए कि भाई मैं उनकी तरफ से ही और कन्फर्म हो रहा है, तो एक अलग मामला है उसके अंदर। मैं उम्मीद करता हूँ समझ रहे हैं। अच्छा एक बात ये बता दूं कि इसके अंदर एक और कंडीशन है, मतलब डेफिशिएंट मेंटल कैपेसिटी। बाज लोग होते हैं फिजिकली आगे बढ़ जाते हैं, 28, 29, 30, 35 साल की उम्र हो गई, लेकिन उनका दिमाग जो होता है ना 8 साल के बच्चे जैसा होता है। उनका मामला क्या है, जो सभी मुमैस का रूल है वही उनके साथ होगा, वही उनके साथ होगा। जैसे वो फायदे वाली चीज हदिया ले सकते हैं, हदिया ले सकते हैं, और टोटल नुकसान वाली चीज नहीं कर सकते हैं, कर्जा नहीं दे सकते हैं, हदिया नहीं दे सकते हैं, उनके वली की इजाजत असल है उसके अंदर, और छोटे ट्रांजैक्शन है, मतलब सभी उल मुबैस का रूलिंग रहेगी डेफिशिएंट नाकिसुल अक्ल के लिए। जो नाकिसुल अक्ल है, डेफिशिएंट मेंटल कैपेसिटी है, जो बड़ी उम्र ज्यादा है, और अल्लाह ताला इम्तिहान लेता है अलग अलग तरह से, ये चीज के ताल्लुक से हम किसी को कम नहीं समझते जो अल्लाह ने इम्तिहान उनका रखा है, लेकिन उनके लिए जरूरी है कि वो जान ले दायरा। मैं ऐसे शख्स को जानता हूं, उन्हें किसी ने कन्विंस किया और कहा कि तुम मुझे कर्जा दे दो, और क्या होता है कि जब कोई उसमें मैच्योर वो नहीं होते हैं तो उनको कोई बेवकूफ बना सकता है, उसका प्रोटेक्शन शरीयत ने किया है, वो लेने वाले के लिए जायज नहीं है। कि अगर वो देख रहा है कि ये डेफिशिएंट मेंटल कैपेसिटी है तो छोटे ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, चॉकलेट ले रहा है वगैरह, बड़े ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, नुकसान वाले ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, अगर हलाल पैसे चाहिए तो, हलाल पैसे चाहिए तो। और आखिरी चीज शक्ल हम देख रहे हैं पागलपन। पागलपन में कोई पागल मजनून कोई भी ट्रांजैक्शन करे जायज नहीं है ना। तो ये दो चीजें शरायत पूरी हो गई, आसान है इंशाल्लाह। पहली शर्त क्या थी, रजामंदी। दूसरी चीज क्या है, जो कंपीटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट, यानी कि वो इस काबिल हो, यहाँ पे एक अरबिक में स्पेलिंग मिस्टेक थी, काबिल हो कि वो ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, काबिल होना जरूरी है। जो काबिल नहीं है उनके साथ ट्रांजैक्शन करना गलत है, खता है, और आदमी को हलाल कमाई चाहिए तो ये उसके लिए सही नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं तीसरी कंडीशन पे। चलिए हम थर्ड कंडीशन पे जा रहे हैं, और ये है कि जो चीज बेची जा रही है, खरीदी जा रही है, वो हलाल होनी चाहिए। तीसरी कंडीशन, मेरे भाइयों मेरी बहनें, एक कायदा याद रखिए, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह इज़ा हर्रम अला क़ौमिन अकला शयइन हर्रम अलैहिम समनहु। जब अल्लाह ताला ने कोई चीज को खाना हराम किया तो उसकी कीमत भी हराम की। मतलब जो चीज खाना हराम है, खंजीर का गोश्त खाना हराम है, अब कोई बोले मैं खा नहीं रहा हूं, मैं बेच रहा हूं, तो उसकी कीमत भी हराम। जो चीज खाना हराम है कीमत भी हराम, उसकी कीमत भी जायज नहीं है। अगर हलाल कमाई चाहिए तो थर्ड कंडीशन है, वो है कि खाना जो चीज हलाल है उसकी कीमत हलाल है, जो चीज खाना हराम है उसकी कीमत भी हराम। ओके, यहां पे हम एक मिसाल के साथ समझते हैं। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने सवाल पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह व रसूलहू, इन अल्लाह व रसूलहू حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والاصنام। अल्लाह उसके रसूल ने हराम किया है तिजारत शराब की, मैता मरे हुए जानवर की गोश्त की, खंजीर की और बुतों की। फकील या रसूल अल्लाह, उनसे कहा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरायता शुहूम अलमैता, जो मुर्दा जानवर है, मुर्दार है, उसकी जो चर्बी है, फइन्नहा युतला बिहा सुफन, वो चर्बी से तो जो कश्तियां हैं वो कश्तियों को ग्रीसिंग की जाती है, जुलूद, और जो चमड़े होते हैं वो चमड़ों के ऊपर भी उसे मला जाता है। मतलब मरे हुए जानवर का की चमड़ी है, चर्बी है, मरा हुआ जानवर है, मुर्दार है, मुर्दार खाना हराम है ना, मरा हुआ जानवर मिला जबा किए बगैर वो खाना हराम है ना, उसकी चर्बी क्या, उसको अगर कश्ती पे लगाया जाए, उसको चमड़े पे लगाया जाए,
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, वयस्तस्बिहु बिहन्नास, और लोग उनसे फायदा उठाते हैं, उसे उसे ये चिराग जलाते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुआ हराम, ये हराम है, हराम है। ये क्या है ना, चोर रास्ते होते हैं, वह रास्ते वहां से एंट्री होती है, फिर खाने तक भी बात पहुंचती है। खाने की हिफाजत के लिए दूर से वो दरवाजे को बंद कर दिया गया। क्यों बंद कर दिया गया, उसमें बहुत बड़ी शरीयत की हिकमतें हैं, और चाहे हिकमत समझ में आए या ना समझ में आए, जो चीज की वाज़े हदीस आ गई वो मानना हमारे लिए लाज़िम है। ओके इंशाल्लाह। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर क्या कहा, सुम्मा काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कातलल्लाहु यहूद, अल्लाह ताला का यानी बुरा करे यहूद का, हां इन्नल्लाह लम्मा हरमा शुहुमहा, जब उनके लिए चर्बी हराम कर दी गई थी, जमलूहु, उन्होंने वो चर्बी को जमा किया पिघला करके, फिर उसे बेचकर वो कीमत खाते। तो मतलब क्या है ना, पॉइंट समझने की बात ये है, जो चीज खाना हराम है ना, वो बेचना भी हराम है, चाहे ही कोई कह रहा है नहीं ये फला इस्तेमाल के लिए, फला इस्तेमाल के लिए। अब आइए आप सबसे एक सवाल पूछूंगा कि हराम प्रोडक्ट्स मुस्लिम को बेचना हराम है, लेकिन कोई हराम प्रोडक्ट है वो गैर मुस्लिम को बेचना कैसा है? आप सबका क्या कहना है, बेच सकते हैं गैर मुसलमान को या नहीं बेच सकते? हाँ, तो आप लोग इसमें जवाब दें, हाँ या ना। जो आपको सही लगता है कि गैर मुस्लिम की बात कर रहे हैं, मुस्लिम की बात नहीं कर रहे, जो सही लगता है वो जवाब दे, हाँ या ना। अब 3 सेकंड मिलेंगे, 3, 2, 1 एंड पोलिंग रिजल्ट्स आपकी स्क्रीन पर। 95% लोगों का कहना है कि नहीं, और 5% लोग कह रहे हैं कि हाँ। तो सही जवाब क्या है, आइए देखते हैं। सही जवाब ये है कि गैर मुस्लिम को भी बेचना जायज नहीं है, नहीं है। क्यों? हम ये देखते हैं कि वो चीज जब हराम है, आप देखिए कश्ती के लिए नहीं इस्तेमाल करना जायज है, चमड़े के लिए जायज नहीं है, गैर मुस्लिम के लिए भी जायज नहीं है, मतलब उसके दूसरे पर्पस के लिए भी जायज नहीं है। और ये चीज बेचना खरीदना ही जायज नहीं है, उसकी कीमत खाना ही जायज नहीं है, चाहे कोई भी खरीद रहा है किसी भी मकसद के लिए। जो चीज हराम है खाना पीना, वो चीज खरीदो फरोख्त उसकी हराम है, जो हमें बेसिक कायदा मिल रहा है। अब इसमें कुछ मिसालें हैं, शराब है, और लास्ट वीक शेख उबैदुर रहमान ने इसे डिटेल में कवर किया, तो मैं इसे क्विकली बस रन थ्रू कर रहा हूँ। चाहे शराब खरीदो फरोख्त है, 10 किस्म की कैटेगरीज पे लानत है, खिंजीर का गोश है, मुर्दार है, कुत्ते, सिवाय शिकारी कुत्ते की इजाजत है, बाकी नॉर्मल कुत्ते का खरीदो फरोख्त इजाजत नहीं है। शिकारी कुत्ते और जो गार्डिंग के लिए, प्रोटेक्शन के लिए जो कुत्ते होते हैं, उसकी इजाजत है शरीयत में, उसकी वाज़ह हदीस है। उसी तरह मूर्तियां, बुतों की कोई कहे मैं तो इबादत नहीं कर रहा हूं, उनके लिए है नहीं, वो बेचना भी गलत है, ये तआवुन है, कॉपरेशन है, आपको वो कॉपरेशन की चेन में कहीं पे हिस्सा नहीं बनना है। जो गलत काम है, तआवुन अलल बिर्री वत्तक्वा वला तआवुन अलल इस्मी वलउद्वान, नेकी और भलाई के कामों में तआवुन करो, गुनाहों और नाफरमानी के कामों में ताउन मत करो। तो ताउन है, ताउन करने की इजाजत नहीं। उसी तरह ऑब्सीन मटेरियल, बेहयाई का मटेरियल, चाहे मैगजीन्स हो, चाहे ऐसी वेबसाइट्स की मार्केटिंग है जो बेहयाई है, ये सब का खरीदो फरोख्त अलाउड नहीं है। स्टोलन प्रोडक्ट्स अलाउड नहीं है। जो प्रोडक्ट का इस्तेमाल हराम है, जैसे सिगरेट है, टोबैको है, बाज लोग सिगरेट बेचते हैं, बोले मैं तो नहीं पी रहा हूं ना, लेकिन आपके लिए बेचना भी गलत है, क्योंकि जो चीज हराम है, जो चीज कैंसर है, जो चीज जहर है, स्लो पॉइजन है, तो वो चीज बेचना भी अलाउड नहीं है। इंश्योरेंस स्कीम्स, मार्केटिंग, बैंक्स के लिए मार्केटिंग करना, अल्लाह रिस्क का मालिक है, अल्लाह रिस्क देगा, हलाल तरीके से हमें हासिल करने की कोशिश करना चाहिए। अगर एक इंसान कॉम्प्रोमाइज के लिए तैयार हो, तो आपको पता है ना क्या होता था बनी इसराइल के साथ, कि सनीचर के दिन उनको मना था काम करना, उसी दिन मच्छियां ऊपर आती थी। हा? और यहाँ पे क्या होता है कि जो चीज मना होती है ना, वही चीज सामने ज्यादा आने लगती है लोगों के सामने, और उनका दिल बहकने लगता है कि अरे क्या मैं कर लूं ये गलत काम, और पैसे दिखने लगते हैं उसके अंदर कि फला काम करके आपको इतने मिलेंगे। लेकिन ये इम्तिहान है अल्लाह की तरफ से, अल्लाह ने इम्तिहान लिया बनी इसराइल का, उनमें पास होने वाले लोग भी थे और फेल होने वाले लोग भी थे, और लास्ट में क्या हश्र हुआ आप जानते हैं। तो हम देखते हैं दुनिया इम्तिहान की जगह है, वो मच्छियां ऊपर आपके लिए सातवें दिन सनीचर के दिन आएगी ऐसा तो नहीं होने वाला, क्योंकि सनीचर के दिन शिप फिशिंग करना भी अलाउड है, अगर आ गई तो ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं हमारे लिए, लेकिन आपके लिए जो चीज मना है ना, वो आपके सामने कई बार सामने आएगी, तो उसको हमें चूज नहीं करना है, ये हमारा इम्तिहान है। और ये हो गई 3 शर्तें। पहली शर्त क्या थी, रिपीट करो मेरे साथ, रजामंदी। हाँ, रजामंदी, इल्ला बिती बी नफसी, दिल की रजामंदी के साथ, अंतरादिन मिनकुम, तुम में बाहमी रजामंदी के साथ, इन्नमल बैउ अंतरादिन, तिजारत है रजामंदी से, फर्स्ट पॉइंट।
सेकंड पॉइंट क्या है, केपेबल टू ट्रांजैक्ट, जिससे ले रहे हैं उसका गलत फायदा नहीं उठा रहे, क्योंकि यहाँ पे ये चीज सेकंड पॉइंट कहीं पहले पॉइंट से कनेक्ट होता है, रजामंदी से कनेक्ट होता है कि भाई रजामंदी देने के लिए उसके अंदर वो सलाहियत तो होनी चाहिए, मुमैस तो होना चाहिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ, छोटा सा बच्चा मैं देखा, उसने देखा कि मोबाइल का कवर बेचा जा रहा है इंटरनेट पर, और आपको पता है डेमोन्स्ट्रेशन के लिए उसके अंदर मोबाइल की फोटो भी होती है, मोबाइल भी अंदर डाला हुआ होता है। तो बच्चे ने देख के कहा देखो 350 रुपए में मोबाइल मिल रहा है, हालांकि मोबाइल नहीं मिल रहा था, मोबाइल का कवर मिल रहा था सिर्फ। हाँ, तो ऐसा होता है, छोटा बच्चा है, उसको नहीं समझ में आया। तो रजामंदी कैसे देगा वो कि हाँ मैं तैयार हूँ 350 रुपए मोबाइल के लिए दे रहा है, लेकिन वो है कवर की एड है, वो समझने वाला देख के समझ जाएगा कि ये कवर की बात है, लेकिन बस डेमोन्स्ट्रेशन के लिए उन्होंने मोबाइल अंदर डाल के बताया है कवर में डालकर, है ना, कि कैसा दिखता है कवर में जाने के बाद। तो यहाँ पे क्या है, सेकंड कंडीशन क्या थी कि कैपेबल टू ट्रांजैक्ट, सलाहियत होनी चाहिए। थर्ड चीज क्या है कि भाई रजामंदी के साथ आप कुछ भी काम करो नहीं चलेगा, जैसे बाज लोग सूद के लिए फेवर में बात बोलते हैं, बोले रजामंदी से कर रहे हैं, तो रजामंदी से एक ही शर्त थोड़ी है। उसके अंदर थर्ड कंडीशन क्या है कि थर्ड कंडीशन ये है, हमने देखा कि वो प्रोडक्ट हलाल होना चाहिए, प्रोडक्ट या सर्विस जो भी है वो हलाल होना चाहिए। आइए हम फोर्थ कंडीशन पे जाते हैं, और फोर्थ कंडीशन से पहले आप सबका इम्तिहान लेना चाहता हूं। अच्छा ये बताओ, छुरी बेचना जायज है ना जायज है? छुरी बेचना तो जायज है ना, उसका सही इस्तेमाल भी हो सकता है, गलत इस्तेमाल भी हो सकता है। हो सकता है कोई छुरी लेकर क्या है किचन में इस्तेमाल करके वेजिटेबल्स कट करेंगे, पकाने में इस्तेमाल करेंगे, और कोई हो सकता है कि डाकू होगा वो छुरी को लेकर के किसी की गर्दन को उड़ाएगा। हाँ सही, दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं, सही बात है ना। अब सवाल सुनिए, आप लोगों के लिए सवाल, सोचो चोरों की गैंग का अगर आपके पास ऑर्डर आया, चोरों की गैंग को 1000 छुरियां चाहिए, सोच लो, और आपको ये सवाल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है कि चोरों की गैंग का ऑर्डर अगर आपको मिले, 1000 छुरियां होने चाहिए, तो क्या आप छुरी बेचेंगे, बेचना हलाल है या नहीं हराम है, क्या सही लगता है। और थर्ड कंडीशन भी दी हुई है कि हाँ पूरा नफा चैरिटी में दे देंगे तो हलाल है, हाँ तो क्या है सही बात। अभी 2 मिनट पहले बात हुई ना कि छुरी बेचना जायज है, मैं आपको याद दिला रहा हूँ, क्यों याद दिला रहा हूँ, 2 मिनट पहले बात हुई है कि छुरी बेचना हलाल है, सामने वाला हो सकता है अच्छा इस्तेमाल करे गलत इस्तेमाल करे वो तो उसके ऊपर है, छुरी बेचना हलाल है। अब चोरों की गैंग का ऑर्डर आया तो सही है गलत है, है ना। 3, 2, अच्छा बाज लोग शर्मा रहे हैं वोट करने में, मैं उन्हें इनकरेज करता हूं आप लोग वोट करें। थ्री टू वन एंड पोलिंग रिजल्ट्स आपकी स्क्रीन पर, 86% कह रहे हैं कि नहीं हलाल नहीं है, और 9% लोग कह रहे हैं कि हाँ छुरी बेचना हलाल है, क्योंकि छुरी तो बेचना हलाल है ना, तो चोरों की गैंग का ऑर्डर भी हम पूरा करके पैसे तो कमा सकते हैं। अच्छा बाज लोग ऐसे भी हैं, कहते हैं कि नहीं पैसे कमा लो लेकिन उसको खाना नहीं, वो चैरिटी में देना। तो मैं चाहता हूं कि आप सब में से वो लोग जो कहते हैं कि हाँ छुरी बेचना हलाल है, वो लोग बताएं पहले, उनमें से कोई भी बताएं, मैंने हाथ सबके डाउन किया, और वो लोग जफिर से हाथ उठाएं ताकि मुझे पता चले कि आप लोग सही हाथ उठा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जैद भाई। वालेकुम सलाम जी। जी मैं अरशद बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि इस चीज का इस्तेमाल गलत हो रहा है, तो फिर ये हलाल किसी भी सूरत में नहीं हो सकता। नहीं तो मैं चाह रहा हूँ कि वो लोग जो कहते हैं कि हलाल है, जो लोगों ने वोट किया, मैं उनमें से किसी की बात सुनना चाहता हूँ। अच्छा मैं उनमें से नहीं हूँ, माफी चाहता हूँ। आप उनमें से नहीं है, ओके ओके जी। कौन है उनमें से? तो मैं मौका कई लोगों को अनम्यूट ऑप्शन दिया हूँ, तीन चार लोगों को मैंने मौका दिया हूँ, आपको अगर अनम्यूट ऑप्शन दिख रहा है आप अनम्यूट करें जल्दी से जवाब। हाँ जी हेलो जी जी सर बताइए। जो क्योंकि जो यूज करने वाले के ऊपर डिपेंड है कि उसका इस्तेमाल सही करता है या गलत। ओके ठीक है, जज़ाकअल्लाह खैर। अच्छा बाकी किसी और का कोई जवाब? एक और जवाब सुन क्या जी सर, सॉरी गलती से हो गया, वो थोड़ा सेंटेंस ऐसा लगा नहीं हलाल है तो मुझे लगा कि अच्छा अच्छा बाय मिस्टेक। हां होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने इसलिए बोला था इसको, ये मैं इसमें मैं भी शामिल हूं, इसलिए मैंने बोला था कि वो हमसे नहीं खरीदेगा तो किसी और से खरीद लेगा, इसलिए मैंने ये सोच के बोली थी कि हम ही खरीद लेते हैं और वो चैरिटी में दे देते हैं। अच्छा अच्छा ओके ठीक है, आप सबने कोशिश की, मुझे कोशिश बहुत, ये कोशिश है असल चीज। चलिए हम लोग आगे देखते हैं सही जवाब क्या है। नहीं सही जवाब एक्चुअली इस बारे में ये है कि नहीं हलाल है, ये आंसर ये ग्रीन होना चाहिए था, ये रेड हो गया, नहीं हलाल है। क्या मतलब? देखिए
सिर्फ गलत इस्तेमाल है ना, तो तावनु अलल बिदी व तक्वा वला तावनु अलल इस्मी वल उद्वान, सूरह मायदा सूरह 5 आयत नंबर 2, अल्लाह ने कहा नेकी और भलाई के कामों में ताउन करो, गुनाह और नाफरमानी के कामों में ताउन ना करो। तो ताउन करने में ये कंडीशन है कि हमें इसके अंदर मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स गुनाह के काम में ताउन नहीं करना चाहिए, और जो गुनाह के काम में ताउन करता है वो उसमें पार्टनर होता है। अब वो कहीं और से लेता है उसको लेने दो, मैं उस गुनाह के काम में पार्टनर नहीं बनूंगा, क्योंकि वो मर्डर करेगा और मैंने सब सप्लाई किया छुरियां उसको, तो उसके अंदर मेरी भी थोड़ी पार्टनरशिप हो जाएगी, भले ही नफा आएगा साथ में कितना बड़ा गुनाह अपने कंधे पे आ जाएगा। तो जब मामला ऐसा था कि छुरी मैं बेच रहा हूं, सही गलत दोनों इस्तेमाल थे मुमकिन, जब ये मामला था कि वो चोर भी खरीद सकता था और तरकारी खरीद काटने के लिए कोई बहन भी ले सकती थी, तब तक हलाल था, लेकिन जब ये चोरों की गैंग का ऑर्डर आया तो ये कंफर्म हो गया कि गलत ही इस्तेमाल है, इसीलिए यहाँ पे सही जवाब ये कि हलाल नहीं है, ओके हराम है। और अब ये देखिए कायदा है, बहुत ब्यूटीफुल कायदा है ये, आप चार्ट आपके दिमाग में बिठा लीजिए। चार्ट ये देखिए, नंबर वन, अगर अच्छा और बुरा इस्तेमाल दोनों जायज मुमकिन है तो जायज है, हलाल है। उसके ऑपोजिट में रेड में जो देख रहे हैं, सिर्फ बुरा इस्तेमाल है तो हराम, और दरमियान में क्या है कि अच्छा इस्तेमाल अगर मुमकिन है लेकिन ज्यादा चांस बुरे इस्तेमाल का है, लेकिन अच्छा भी मुमकिन है तो फिर मकरूह है, डिस्करेज है, मतलब ऐसा काम नहीं करेंगे तो सवाब मिलेगा, ऐसा काम नहीं करेंगे तो सवाब मिलेगा। तो मेरे भाई और मेरी बहने, ये कायदा, ये चार्ट आपके दिमाग में रखें, ये आपके सामने कोई बेचने की खरीदने की चीज आए ना, अपने दिमाग में लगा के चेक करो ये कहां पे फिट हो रहा है, क्या ऐसा है कि सही गलत दोनों इस्तेमाल है तो हलाल, सामने वाले पे जिम्मेदारी है, वो अल्लाह को जवाब देगा। अगर जैसे शराब, शराब हराम भी है, उसकी कीमत भी हराम है, मामला वाज़ेह है, और उसके अंदर देखिए एक है कि अगर सिर्फ बुरा इस्तेमाल है तो हराम है, और अगर ज्यादा इम्कान गलत का है लेकिन अच्छे का भी कुछ इम्कान है तो फिर वो मकरूह है, जैसे कि हमें स्कॉलर्स ने इस टॉपिक में एक्सप्लेन किया, लेकिन अच्छे का इम्कान होना चाहिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं फोर्थ पॉइंट पर। अल्हम्दुलिल्लाह हमने तीन पॉइंट्स अपने कवर कर लिए, फर्स्ट पॉइंट क्या था, रजामंदी, सेकंड पॉइंट क्या थी, सेकंड पॉइंट था कि दोनों बेचने और खरीदने वाले केपेबल टू ट्रांजैक्ट होने चाहिए, और थर्ड पॉइंट क्या है, जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं वो हलाल होना चाहिए या सर्विस दे रहे हैं वो भी हलाल होनी चाहिए। अब फोर्थ पॉइंट के जो मिल्क अल माकूद अलैह, जो बेचने वाला है, वो बेचने वाला या खरीदने वाला वो होना चाहिए ओनर, मालिक। मतलब क्या, अब जैसे मिसाल के तौर पे आप बेच रहे हो तो आपका मालिक होना जरूरी है, या मालिक नहीं तो कम से कम मालिक की तरफ से, मतलब जैसे मालिक की तरफ से एजेंट होता है, एजेंट, या मान लो स्टाफ है, हाँ स्टाफ है कोई, तो एजेंट है, स्टाफ है, तो फिर क्या है, सवालात के लिए वक्त मैं आखिर में दूंगा, वक्त बचेगा तो इंशाल्लाह, या फिर हम लोग दूसरे तरीके से सवाल जवाब करेंगे, कम से कम आज का सिलेबस कवर करें। तो हम ये देखते हैं कि या तो ओनर हो या तो ओनर के तरफ से हो, या तो मालिक हो या तो मालिक के तरफ से हो, हाँ ये दो में से एक चीज होना जरूरी है। मतलब मिसाल के तौर पे किसी और के जूते लेकर कोई और बेच दे, हाँ कि मुझे जूते मिले, अब वो आपके नहीं है तो आप कैसे बेच सकते हो, वो कमाई हलाल होगी क्या, नहीं होगी। मतलब या तो आपके हो या तो जिसके है उसकी तरफ से आप काम कर रहे हो, आप उसके एम्प्लॉई हो, उसके एजेंट हो तो चलेगा, उसकी रजामंदी है। और इसमें कायदा क्या है, वकाला, वकाला जो है ना, एजेंसी इस्लाम के अंदर एक बहुत अलाउड चीज है, एजेंसी का कंसेप्ट। एजेंसी के अंदर यहां तक मामला है कि कोई ओनर ये कह सकता है एजेंट को कि मैं तुम्हें इतना परसेंटेज दूंगा तुम बेचो, एजेंट दोनों तरफ से भी कमीशन ले सकता है, बाज लोग समझते हैं दोनों तरफ से नहीं ले सकता, ऐसा नहीं है, ले भी सकता है दोनों तरफ से, लेकिन क्लियर कट मामला हो, उसमें धकी छुपी बात ना हो, उसमें किसी तरह की चीटिंग ना हो। एजेंट के तालुक से ये भी है कि ओनर एजेंट से कहे कि ऐसा करो मेरा ये प्रोडक्ट तुम बेचो, इसके अंदर मुझे 100 रुपए देना, मेरा ये कॉस्ट प्राइस है मुझे देना, उसके ऊपर जो कमाओ तुम्हारा, ये भी अलाउड है एजेंसी के ना, जो अग्री हो जाए, जो ओनर के साथ अग्री हो जाए, तो या तो मालिक हो या तो मालिक की तरफ से हो। इससे क्या बात पता चलती है कि अगर स्टोलन प्रॉपर्टी कोई चोर की तरफ से है, चोरी किया है उसका नहीं है, तो वो बेचना इजाजत नहीं है, क्योंकि जो है वो ना ओनर की तरफ से है वो चोर, ना ओनर की तरफ से है, तो वो स्टोलन प्रॉपर्टी, यानी कि स्टोलन प्रॉपर्टी बेचने की इजाजत इस्लाम में नहीं है।
इसमें एक इस्तेमाल मैं आप सबको बताना चाहता हूं, और जो मैंने इशारा किया था, एक हदीस है, अंत व मालू कली वालदिक, तुम और तुम्हारा माल तुम्हारे वालिद का है, तुम और तुम्हारा माल तुम्हारे वालिद का है। इससे मुराद क्या है, ये एक बहुत मशहूर हदीस है, बहुत से लोग बताते हैं कि देखो बेटा अलवलदु मिन कस्बी अबी, बेटा तो बाप की कमाई में से होता है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या है, ली वालिदिक से क्या मुराद है, ली वालिदिक, हम एक और हदीस में देखते हैं, इसकी डिटेल मिलेगी, ये बैहकी हाकिम की हदीस है, सिलसिला हदीस सहीह में तहकीक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फहुम व अमवालुहुम लकुम इज़ा तहतुम इलैहा, कि वो और तुम्हारा उनका माल तुम्हारे लिए है, यानी तुम्हारे बेटे जो है वो और उनका माल तुम्हारे लिए है, इज़ा तहतुम इलैहा, अगर तुम्हें हाजत है तो। मतलब क्या, कि जो कई लोग ये समझते हैं कि बेटे का माल वालिद का ही है, तो हाँ वालिद को इजाजत दी गई है, लेकिन जितना उसे जरूरत हो उतना, बेटे को नुकसान पहुंचाए बगैर, कोई चीज जो बेटा इस्तेमाल कर रहा है उसको जरूरत है, वो चीज का उसको नुकसान पहुंचाए बगैर, और कुछ राय उलमा इकराम ने जिक्र की है, लेकिन वालिद साहब के लिए उतना जितनी की उनको जरूरत है। अगर कोई वालिद के लिए मामला है कि मान लो कि भूख से मर रहा है, मरने का मामला है, और बेटे के पास माल है, तो वो बेटे के माल में से बेचकर खरीद, उतना जितना जरूरत है, अपनी हाजत है, वो हाजत को पूरा कर सकता है, जैसे कि हदीस में वाज़ह तौर पे मिल गया, वालिद साहब कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर ये मतलब नहीं है, ली वालिदिक जो आया कि वो तुम्हारे वालिद के लिए है, उसमें जो लाम से क्या मुराद है, अगर लाम से तमलीक ओनरशिप मुराद है, तो आप ये बताओ कि बेटे के इंतकाल के बाद वालिद साहब को कितना मिलता है विरासत में, 1/6 मिलता है, या बाज हालात में चेंजेस जब रिमाइंडर के कानून में जाएंगे तो बैलेंस मिलेगा वालिद साहब को। तो अगर टोटल अगर वालिद साहब का ही है तो 1/6 क्यों मिल रहा है, हा? तो इससे क्या पता चला, वालिद साहब का नहीं है, हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन हर किसी की अपनी ओनरशिप है, जो ये बात को हमें समझना चाहिए। लेकिन अपनी जरूरत की हद तक कोई चीज अगर कोई वालिद बेच दे, तो यहाँ पे बेटे की इजाजत के बगैर भी अपनी जरूरत की हद तक बेच करके अपनी जरूरत पूरी कर सकते हैं, नुकसान पहुंचाए बगैर, हाँ, तो ये इजाजत है इस्लाम के अंदर, जी हाँ। अच्छा, अब ये एक अहम सवाल आप सबके लिए, अगर कोई चीज गिफ्ट में मिले, गिफ्ट हदीये में, तो हदीये की चीज बेच सकते हैं कि नहीं बेच सकते हैं, आप सब इसका सवाल का जवाब दें, पोल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, कि हदीये की चीज जो हदीये में मिलती है, यानी कि गिफ्ट में मिलता है, तो उसको बेचने की इजाजत है या नहीं है, 3 options है, हाँ नहीं, और 3rd option है कि हाँ गिफ्ट देने वाले की इजाजत के साथ, गिफ्ट देने वाले की इजाजत के साथ, क्या है सही जवाब, आप लोग वोट करें, अब जल्दी इस सवाल का क्विक वोटिंग करें, 3, 2, 1 एंड पोलिंग रिजल्ट्स आपकी स्क्रीन पर, और हम देख रहे हैं कि इसके अंदर 62% कह रहे हैं कि हाँ। अच्छा, उनमें से कोई हाथ उठाए जरा, मालूम पड़े, हाँ कौन कह रहा है कि हाँ बेच सकते हैं, और कुछ लोग कह रहे हैं नहीं नहीं बेच सकते, हदीये में मिला है बेच दोगे, नहीं, और बाज लोग कह रहे हैं कि हाँ बेच सकते हैं, लेकिन देने वाले की इजाजत तो लो। तो आइए देखते हैं कि क्या सही जवाब है। मैं फर्स्ट टॉप पे जिनके 3 लोगों के हाथ है, मैं उनको अनम्यूट ऑप्शन दिया हूँ, जी जल्दी क्विकली बताइए, कैसे आप हाँ बोल रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम, चीज बेच देंगे सर, अल्लाह के नबी ने जीरा दी थी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को, और उन्होंने बेच कर मेहर अदा की थी। अच्छा, ओके, तो इजाजत थी उनकी शायद, एनीवे यहाँ पे बात जी, और कौन बताएगा, हदीये की चीज बेच सकते हैं, ओके क्विकली अनम्यूट करिए और जवाब दें, जज़ाकअल्लाह खैर, जी बेच सकते हैं, हमारे मिल्कियत में बेच सकते हैं, हाँ जी, हमारे मिल्कियत में, ओके, और सही जवाब ये 60% लोगों ने दिया है, बिल्कुल सही जवाब, और क्या है इसके, फर्स्ट ऑफ ऑल हदिया दे दिए ना, तो उनकी प्रॉपर्टी नहीं रही देने वाले की, अब वो दे चुके हैं, अब चाहे वो किसी और को हदिया दे दें, चाहे वो बेच दें, उनका इख्तियार है, देने वाले का इख्तियार नहीं है, उन्होंने हदिया दे दिया ना, अब उनका नहीं रहा, ये तो बात अंडरस्टूड है, कोई हदीस इस मौजू पर नहीं होती तो भी ये बात अंडरस्टूड है, लेकिन इस बारे में वाज़ह हदीस भी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हुमा को हदिया दिया, और कहा हुआ लका या अब्दुल्ला बिन उमर, के अब्दुल्ला बिन उमर ये तुम्हारे लिए है, तसनाउ बिही माशीत, जो तुम चाहते हो करो। तो अगर ऐसी वाज़ह हदीस नहीं भी होती तो भी ये बात है कि वो बेच सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, कभी कभार ऐसा होता है
कोई ट्रांजैक्शन में, जैसे मिसाल के तौर पे मेरे दोस्त ने मुझे मोबाइल दिया सपोज करिए, हाँ, और मुझे पता है कि मेरी दोस्त मेरा दोस्त है और वो इतना माइंड नहीं करेगा, मेरे ख्याल से वो चाहता भी ये है कि मोबाइल बेचे और मुझे मिल गए कस्टमर। अब मैं कहता हूँ ऐसा करिए मोबाइल 15,000 में मैं बेच रहा हूं और कस्टमर तैयार हो गए, लेकिन जो असल मालिक है उनकी इजाजत नहीं दी गई, लेकिन मुझे लगता है कि शायद वो इजाजत देंगे इसीलिए मैं उनसे बात कर रहा हूँ, इसीलिए मैं बेच रहा हूँ। ऐसे ऐसी तिजारत को बैउल फुदूली कहते हैं। बैउल फुदूली मतलब जिसमें ओनर की इजाजत नहीं ली गई। इसके अंदर सिंपल सा मामला यह है कि ये सेल कंफर्म तब होगा जब ओनर की इजाजत हो जाएगी। मतलब क्या कि मैं इन्हें बेच रहा हूं तो ये इनका अब तक नहीं हुआ जब तक उनका कंफर्मेशन ना हो जाए। बैउल फुदूली की इजाजत है लेकिन उनकी इजाजत के साथ, यानी उनकी इजाजत जब आएगी, भले ही बाद में आ जाए, तो बाद में आएगी तब ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगा, तब तक उनके पास इख्तियार है, वो चाहे तो कैंसिल कर दे। जो ओनर है उसके असल मालिक जो है वो ओनर है। ओके, इंशाल्लाह बैउल फुदूली जैसे जानने के लिए साथ में कि ऐसे भी इम्कान शरीयत में है सिचुएशन के एतबार से, लेकिन जब तक उनकी परमिशन नहीं होगी तब तक ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं होगा, उनका इख्तियार बाकी रहता है। ओके इंशाल्लाह। चलिए हम आते हैं पांचवा पॉइंट और छठा पॉइंट। और ये जो पांच और छह है ना, ये हकीकत में छह में से ये दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा लोग इसी में जाके गोता खाते हैं, पांचवें और छठे पॉइंट में बहुत ज्यादा लोग फेल होते हैं। तो इसमें यह है मकदूर आला तस्लीमी कि मकदूर आला तस्लीमी ही, मतलब के प्रोडक्ट देने के इस्तेतात हो, कुदरत हो, एबिलिटी हो कि जो प्रोडक्ट मैं बेच रहा हूं ना मेरे पास होना चाहिए कि मैं दे सकूं। मकदूर आला तस्लीमी ही, ये बहुत अहम कायदा है। क्या मतलब? अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम तीन हदीसें देखेंगे, फिर हम इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे और कहां पे लोग गड़बड़ करते हैं। और मुझे पता है कि यहां पे जो लोग ताजर जो मौजूद होंगे उन्हें ये टॉपिक जानकर शायद बहुत से लोगों को सरप्राइज होता है, बहुत से लोग थोड़े शौक होते हैं और बहुत से लोग इसमें सोचने भी लगते हैं। तो आइए मैं आपके सामने पहले हदीस रख देता हूँ। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यहिल्लु, हलाल नहीं। कई चीज़ें गिनाई, उसमें ये भी गिनाया वला रिबहु मालम तजमन, जब तक तुम्हारे जमानत में कोई चीज ना आ जाए तब तक उस पर नफा हलाल नहीं है। और वला बैउ मा लैसा इंदक, और जो चीज तुम्हारे पास नहीं है उसको तुम उसका बेचना हलाल नहीं है। ला यहिल्लु जो है ना स्टार्टिंग में हलाल नहीं है। क्या हलाल नहीं है? रिब नफा हलाल नहीं है जब तक जमानत में ना आ जाए। वला बैउ मालम तजमा मालम मालैसा इंदक, जो तुम्हारे पास नहीं है उसको उसको बेचना हलाल नहीं है, ये तिजार बेचना ही हलाल नहीं है। तो यहाँ पे माँ से मुराद क्या है? सारी चीजें आ गई। हाँ, इसमें देखिए एक और हदीस जैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, नहा अंतुबा अस्सिलाउ, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिलाउ, सिलाउ से मुराद क्या है? ट्रेड गुड, सारे जो बेचने का खरीदने के सामान जो है सिलाउ, हैथु तुबदाउ हत्ता यहूज़हु तुजारु इला रिहालिहिम, कि जहां से खरीदे वहीं के वहीं मत बेचो, यहां तक आके ताजिर अपनी जगह तक, अपने गोडाउन तक, अपने बेचने की जगह तक, अपनी दुकान तक, अपनी जगह तक ना ले जाए तब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, नहा मना किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां पे गौर करिए सिलाउ जिक्र है क्यों? क्योंकि बाज़ लोग क्या कहते हैं कि ये कायदा सिर्फ अनाज के लिए है, हालांकि वाज़े हदीसें ये है इस बारे में मौजूद कि यहाँ पे सिलाउ की बात हो रही है, यानी कि सारे ट्रेड गुड्स की बात हो रही है। और जो यहाँ पे आया जो तुम्हारे पास नहीं है इसमें वला बैउ मा लैसा इंदक, जो तुम्हारे पास नहीं मत बेचो, तो इसके अंदर भी मा से मुराद जो भी, सारी चीजें इसमें आ गई हदीस की रोशनी में। एक और हदीस देखिए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया इज़ब तता तामन, जब तुम ताम खरीदो, यहाँ पे अनाज की बात हो रही है लेकिन अनाज भी इसमें शामिल है, फला तबीहु हत्ता तस्तौफियहु, मत बेचो यहाँ तक आके तुम उसका पोजेशन ना ले लो, उसको लेना लो। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कायदा है। एक्चुअली क्या है ना ब्रदर एंड सिस्टर्स, एक होता है मैक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस, जो बड़े ऊपर से बाहर निकल करके देखो बड़े तौर पर इकोनॉमिक एनालिसिस, तो तब पता चलता है कि इस्लाम ने जो चीज मना किया ना इसके अंदर बहुत बड़ी हिकमत है। आप देखोगे कि फाइनेंशियल क्राइसिस के टाइम पर डेरिवेटिव्स की ट्रेडिंग से रोक दिया जाता है स्टॉक मार्केट्स में। डेरिवेटिव ट्रेडिंग क्या है मैं आपको बताता हूं दो मिनट में। फ्यूचर्स, फॉरवर्ड्स, ऑप्शंस, मैं आपको ये बता दूं एक मिनट। डेरिवेटिव्स में, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में, कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन। हाँ, फ्यूचर क्या है? व्हाट आर फ्यूचर्स? फ्यूचर्स क्या है? जो शेयर मार्केट हो या कमोडिटी मार्केट में डेरिवेटिव्स बहुत इस्तेमाल किए जाते हैं। क्या होता है? सुनिए, होता यह है फ्यूचर्स में ये प्रोडक्ट मैं कल, एक महीने में, दो महीने में,
मैं खरीदूंगा इसे 20,000 में, मतलब आज का भाव अगर मान लो 18,000 है लेकिन मुझे लगता है कि इसका भाव गिरने वाला है, इसका भाव गिरने वाला है नहीं, इसका भाव भाव जो बढ़ने वाला है, तो मैं कह रहा हूं कि नहीं मैं 20,000 में खरीदूंगा, मुझे उम्मीद है 25,000 रहेगा इसका भाव, तो मैं 20 में तभी खरीदूंगा। अब मुझे कोई ना कोई इसका ऑपोजिट साइड वाला मिल जाएगा जो इसे बेचने तैयार होता है 20,000 में, मतलब क्या है ना इसमें एक अंडरलाइंग प्रोडक्ट होता है, प्रोडक्ट नहीं बेच रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट बेच रहे हैं, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, और प्रोडक्ट होता ही नहीं, होता क्या है कि जब मार्केट गिरने लगती है तो पूरा डेरिवेटिव्स की वजह से एक्सेलरेट होने लगता है फॉल, जब बढ़ने लगती है तो डेरिवेटिव्स की वजह से एक्सेलरेट होता है इंक्रीज, मतलब मार्केट्स में फ्लक्चुएशंस बहुत ज्यादा आने लगते हैं, इनस्टेबिलिटी बढ़ जाती है डेरिवेटिव्स की वजह से, क्योंकि डेरिवेटिव्स का वॉल्यूम एक्चुअल प्रोडक्ट के वॉल्यूम से कईयों गुना बड़ा हो जाता है, डेरिवेटिव्स का वॉल्यूम मतलब जो हकीकी प्रोडक्ट है उसके अंदर कितना फ्लक्चुएशन आएगा, लेकिन जब उसका वॉल्यूम कईयों बार बढ़ जाता है, यानी कि जो एक्चुअल प्रोडक्ट नहीं है ये सिर्फ एक सट्टा आएगा, एक टाइप की गैम्बलिंग है, मतलब किसी को लग रहा है, क्यों आप ये बात से भी अंदाजा लगाइए कि फ्यूचर्स में कोई ना कोई सामने मिल जाता है, ऑप्शंस में फर्क ये है कि ऑप्शन में ऑप्शन है बेचना है खरीदना है, फ्यूचर में बेचना है खरीदना है कॉन्ट्रैक्ट है ये, लेकिन ऑप्शंस में इख्तियार है, चाहे तो कॉल ऑप्शन हो चाहे तो तुम खरीदना चाहते हो पुट ऑप्शन बेचना चाहते हो, दो में से कोई एक ऑप्शन खरीदो ऑप्शन, तो ये ऑप्शन का जो ट्रेडिंग होती है इसकी, और डे टू डे मार्क टू मार्केट जो बढ़ता है इससे आदमी को मालूम पड़ता है मेरी वैल्यू बढ़ रही घट रही है, ये एक बहुत बड़ा समझ लीजिए कैंसर है फाइनेंशियल मार्केट्स का, इसकी वजह से पूरी पूरी फाइनेंशियल मार्केट्स जो हकीकी तौर पर बहुत ज्यादा डिस्टर्ब चलती है, डिस्ट्रप्टेड चलती है, और जब इकॉनमी प्रॉब्लम में होना तो ऐसी चीज आप देखिए अमेरिका में जो बहुत बड़ी क्राइसिस आई थी वो टाइम पे रोक दिया गया कि फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग नहीं अलाउड है ऐसे टाइम पर, क्योंकि ऐसे अनस्टेबल टाइम्स में पूरा के पूरा इकॉनमी को डुबा देते हैं ये सब डेरिवेटिव्स, तो ये तो दूर की बात है बड़ी बात है। आइए हम छोटे लेवल पे बात करते हैं, सिंपल एक दुकानदार है या एक शख्स है, तो हमने तीन हदीसें देखी है, अब मैं आपको जरा बात समझा रहा हूँ। देखिए दो टाइप के प्रोडक्ट्स होते हैं, एक है मनकूला, मनकूला इन्हें नकल किया जा सकता है मतलब मूव किया जा सकता है, जैसे गाड़ी, गाड़ी को हिलाया जा सकता है ना, ऑब्वियसली गाड़ी तो हिलती है ना यहाँ से वहां, या अनाज या कोई भी प्रोडक्ट जिसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा सकता है, मनकूला है। और एक है गैर मनकूला, गैर मनकूला जैसे जमीन, जमीन को तो नहीं हिला के ले जा सकते ना, अब हदीस में क्या आया कि यहां तक कि तुम उसे अपनी जगह पे ना ले जाओ तो जमीन को कहां से ले आऊंगा, फ्लैट फ्लैट है भाई, घर को मैं कहां से उठा के ले आऊंगा। तो मनकूला जो चीज है उसके लिए फिजिकल पोजेशन लेना जरूरी है कि उसको अपनी वो जगह से बेचने वाली जगह से ले करके खरीदने वाली जगह तक पहुंचाया जाए तब जाके बेच सकते हैं, उसे ले जाया जाए तब बेच सकते हैं, ला तभी मलाइसा इंदक, जो तुम्हारे पास नहीं मत बेचो, जो पोजेशन नहीं है तुम्हारे पास मत बेचो, ये कायदा है। और कमाओगे तो वला रिब हु मालम तस्मन, जब तक तुम्हारे जमानत में है तो प्रॉफिट जो आएगा वो हलाल नहीं होगा। अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह, कई लोगों को पता नहीं है और ये मिस्टेक करते हैं और ये बहुत कॉमन मिस्टेक है। वला रिब हु मालम तस्मन, जो ऐसा रिब है नफा है जो जमानत में लिए बगैर आता है वो हलाल ही नहीं है। ओके, तो हम क्या देखते हैं कि कंपल्सरी है कि फिजिकल पोजेशन है किस चीज का, मनकूला चीजों का, मूवेबल चीजों का, जो मूवेबल है, मोबाइल क्या है, मूवेबल है, मूवेबल है, मोबाइल वहां से यहाँ ला सकते हैं, ओके नो प्रॉब्लम। और कोई चीज है गैर मनकूला, गैर मनकूला यानी जिसको नहीं ले सकते हैं, तो उसको कैसे पोजेशन लेंगे, जैसे जमीन है तो ताबा कैसे ले लेंगे, ताबा लेने के लिए अपना चाहिए तो कोई अपने फेंसिंग लगा दे और अपना वॉचमैन वहां बिठा दे या उसके कुछ डॉक्यूमेंट्स बेसिक डॉक्यूमेंट्स कर ले, तो ये अंडरस्टैंडिंग के तौर पर। उसी तरह फ्लैट है, फ्लैट का चाबी ले लो, चाबी के अलावा अंडरस्टैंडिंग हो क्लियर कट के ये मेरा पोजेशन मेरा हो गया, ओके। तो ये हमने पोजेशन की बात देखी, मतलब क्या है ना कि ये जो शख्स जो बेचना चाहता है उसके पास पोजेशन होना चाहिए, वो चीज बेच सकता है। अब यहाँ पे कुछ चीजें देखेंगे, जरा आप गौर करिए। पहली चीज, पेमेंट आना जरूरी है क्या बायर की तरफ से, नहीं जरूरी है, बाद में भी दे सकते हैं। टर्म्स अगर ऐसी है, क्रेडिट सेल कर रहे हैं मतलब ये बेचने और खरीदने वाले, देखो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको, शायद मेरा ये कर्सर दिख रहा होगा, तो जो बेचने वाला है ब्लू, पहला ब्लू जो देख रहे हैं, ये जो पैसे देख रहे हैं, ये पैसे अगर बायर जो है खरीदने वाला बाद में देता है, क्रेडिट पे लिया है, चलेगा, नो प्रॉब्लम। उसी तरह बेचने वाला जो उसने प्रोडक्ट लाया, उसने क्रेडिट पे खरीद के लाया, बाद में पेमेंट करना है, नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसी तरह जो बिजनेस डील है उसका, जैसे मान लो मिसाल के तौर पर जमीन मैंने खरीदी, अब रजिस्ट्रेशन होता है, स्टैंप ड्यूटी होती है, जो गवर्नमेंट के रिक्वायरमेंट्स है। अब देखिए दो रिक्वायरमेंट्स है, एक है शरीयत के रिक्वायरमेंट्स, एक है गवर्नमेंट के रिक्वायरमेंट्स।
गवर्नमेंट के रिक्वायरमेंट्स में आप जब प्रॉपर्टी खरीदो तो आपको उसका रजिस्टर करना चाहिए, डील गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट्स में से है। अब हम जब ये कायदा देख रहे हैं, जो हम ये फिफ्थ पॉइंट देख रहे हैं कि वो तुम्हारे पास पोजेशन होना चाहिए, पोजेशन आ गया तो ये कंडीशन के अंदर डॉक्यूमेंटेशन जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। हाँ, बेसिक अगर कुछ हो जिससे कि इख्तियार हो जाए, क्योंकि ओनर होना जरूरी है ना, ओनर ओनर नहीं हो तो नहीं बेच सकते। ओनर होने के लिए जो जरूरी है मतलब वो ओके, मतलब क्या आप समझे, मिसाल के तौर पे ए है, बी है, सी है। बी ने ए से जमीन खरीदी, जमीन खरीद करके उसने उसे पेमेंट दिया, लेकिन उसने रजिस्ट्रेशन किसी भी वजह से नहीं कराया था, स्टैंप ड्यूटी रजिस्ट्रेशन नहीं पे किया था। बी ने सी को बेचा और सी का डायरेक्ट अग्रीमेंट ए से करके सी और ए का अग्रीमेंट हो जाता है और स्टैंप ड्यूटी पे कर देते हैं वो, तो क्या ये चलेगा शरीयत के एतबार से? तो हाँ चलेगा, लेकिन सी भी आगे डी को बेचता है, डी भी आगे ई को बेचता है, किसी ने डॉक्यूमेंट नहीं बनाया, उतने देर में ए किसी और को बेच देता है वो। ऐसा भी होता है मार्केट में, ऐसे ऐसे सवाल भी आते हैं कि यहाँ ये सिलसिला चल रहा है अनसोल्ड बिना डॉक्यूमेंट का, और वहां पे उसने किसी और को बना के बेच दिया। ऐसी चीटिंग ना हो तो सेफ्टी के लिए ऊंट को बांधना भी जरूरी है, इसीलिए डॉक्यूमेंटेशन कर लेना बेटर है, इसमें कोई शक नहीं, बेटर है कोई शक नहीं। लेकिन क्या ये फिफ्थ कंडीशन के तहत वो किए बगैर बेच नहीं सकते? तो ऐसा भी नहीं है, वो किए बगैर भी बेच सकते हैं, प्रोवाइडेड आपने पोजेशन ले लिया है। मतलब मेरे पास ये माल, ये मोबाइल आ गया, अब ये मोबाइल का बिल नहीं आया था मेरे पास, तो क्या मैं बेच सकता हूं? हाँ बेच सकते हो, वो बिल आ रहा है वो बाद में अलग प्रोसीजर है, वो करते रहो, लेकिन ये बेच सकते हो, तुम्हारे पास पोजेशन है ना, बेच दो। अच्छा, मैंने इस मोबाइल का मेरे सप्लायर को पैसे नहीं दिए थे, बाकी है और मैं बेच रहा हूं, कैश पैसे ले रहा हूं, नो प्रॉब्लम, उन्होंने मुझ पे मुझे क्रेडिट पे सेल किया, मैं बेच सकता हूं, उसमें कोई हर्ज नहीं इंशाल्लाह। तो ये बात आप देख रहे हैं। आइए हम आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे मुश्किल क्या आती है ना इस सेलर के लिए, बोले भाई मेरे पास पोजेशन नहीं है लेकिन मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, तो क्या करेंगे? मैं तीन आइडियाज देना चाहता हूँ। देखिए, याद रखो एक बात, शरीयत की पाबंदियों को अच्छे से समझ लो, फिर स्टार्ट थिंकिंग क्या कर सकते हैं। मैं आपको बल्कि तीन चार आइडियाज आज देने वाला हूँ। अगर आपके पास पोजेशन नहीं है लेकिन बिजनेस करना चाहते हो तो क्या कर सकते हो, चार आइडिया दे रहा हूं, फोर आइडियाज, और भी आइडिया मिलेगी, लेकिन पहले एक्सेप्ट करो कि ये मना है, फिर सोचो क्या हलाल है, वो सोचिए इंशाल्लाह। फर्स्ट आइडिया, प्रॉमिस टू सेल, मतलब मेरे पास नहीं है मोबाइल, अब ये कोई मेरे पास कस्टमर आया मोबाइल का, 15,000 देने तैयार है, लेकिन मेरे पास मोबाइल नहीं है, पोजेशन होता तो मैं बेच देता, मोबाइल नहीं है, मैंने फोटो दिखाया, मैं बोला ये मोबाइल दूंगा 15,000 रुपीज में इंशाल्लाह, हाँ वो कहते हैं ठीक है। अब मैं अगर एडवांस नहीं ले रहा हूं, प्रॉमिस कर रहा हूं कि ये दूंगा इंशाल्लाह एक हफ्ते बाद, मंडे को ले लीजिए मुझसे इंशाल्लाह, नो प्रॉब्लम। प्रॉमिस टू सेल, वादा करना अखलाकी तौर पे लाजिम है, लीगल तौर पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनाई, ये बै नहीं है। अगर बै है तो ला तभी मलैसा इंदक, जो तुम्हारे पास नहीं है मत बेचो, मेरे पास नहीं है मैं नहीं बेच सकता, लेकिन मैं वादा करके बिजनेस को डन कर सकता हूं, एडवांस नहीं ले सकता, एडवांस लिया तो बिजनेस हो गया, वादा कर सकता हूं। फर्स्ट पॉइंट, पहला तरीका, मैं चार तरीके आपको दे रहा हूं। सेकंड तरीका, ये भाई के पास ये मोबाइल है, इनके पास इनका मोबाइल है, तो मैं उनका एजेंट बन जाऊं। एक मुमकिन क्या है कि जो बेचने वाला है मैं उसका एजेंट बन के मैं उनकी तरफ से बेच रहा हूं, मैं नहीं बेच रहा हूं, वो बेच रहे हैं। जो वकील जो होता है, जो एजेंट होता है, वकील जो बेचने वाला है उसी के हुक्म में होता है। मतलब क्या, मेरे पास नहीं है तो मैं क्या होगा, मैं सेलर का एजेंट बन जाऊं, तो ये भी जायज है और ये भी मुमकिन है कि एजेंट बन के बेच दो। सेकेंड ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन क्या था, वादे से काम चल सकता है, वादे से काम चला लो। सेकेंड ऑप्शन क्या है, एजेंट बन के बेचो, आप अपना कॉस्ट प्राइस, आप अपना प्राइस रख सकते हो, नो प्रॉब्लम, अपना प्रॉफिट मार्जिन रख सकते हो, नो प्रॉब्लम, अगर जिसने जिसका माल है वो आपको इजाजत दे रहे हैं कि आप अपना मार्जिन रखो, नो प्रॉब्लम, अपने अकाउंट में पैसे रिसीव करो, नो प्रॉब्लम, लेकिन नाम उनका रहेगा। मतलब ये प्रोडक्ट, फॉर एग्जांपल मैं पैनासोनिक का एजेंट हूं तो प्रोडक्ट पैनासोनिक का है, मैं एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूं किसी के लिए, समझने के लिए, ये सेकेंड ऑप्शन हो गया। थर्ड ऑप्शन क्या है, वो ये कि कुछ हैवी प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे खासतौर से कमोडिटी ट्रेडिंग में, कमोडिटी ट्रेडिंग में क्या होता है, जैसे मेटल्स, अब मेटल्स गोडाउन में है, वेयरहाउस में है, अब वहां से ट्रांसफर करके मैं उनके वेयरहाउस से अपने वेयरहाउस पे ले जाऊं तो टफ काम है,
उसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आ जाता है। इसके अंदर इजी वर्क अराउंड ये है, आसान तरीके से कैसे सॉल्व करें प्रॉब्लम, वो ये है कि जो सप्लायर है उनका जो जो गुड्स है वो वेयरहाउस में पड़े थे, थर्ड पार्टी वेयरहाउस, वहां से उनका कॉन्ट्रैक्ट था, मैंने उनसे खरीदा तो मैंने वेयरहाउस से कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, मैंने अपना कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, अब से वेयरहाउस का रेंट मैं दूंगा, यानी अब मेरा कब्जा हो गया। ला तभी मलाई से इंदर जो तुम्हारे पास नहीं मत बेचो, तो अब मेरा पोजेशन हो गया, ट्रांसफरिंग का कॉस्ट भी नहीं आया, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट भी नहीं आया, वो वेयरहाउस में ही है और अब वो पोजेशन मेरा हो गया। अच्छा आसान सोल्यूशन है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये तब होगा, ये मैंने आपको फतवा भी दिया, उलमा इकराम की फतवे मौजूद है जहां उन्होंने इजाजत दी है कि ऐसे हैवी प्रोडक्ट्स के अंदर वेयरहाउस का बिल चेंज करने से, कॉन्ट्रैक्ट चेंज करने से, रेंट वो नहीं दे रहे ये दे रहे हैं, थर्ड पार्टी को वेयरहाउस हो, सेलर का वेयरहाउस ना हो, अगर उनका वेयरहाउस हो तो उन्हीं का पोजेशन हुआ, ये थर्ड पार्टी का ना, मतलब मेरे सप्लायर का ना हो ना मेरा हो, वो कोई थर्ड पार्टी का है, तो कर सकते हैं इंशाल्लाह। ओके इंशाल्लाह। और एक फोर्थ ऑप्शन, बहुत प्यारा ऑप्शन है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में होता था ये, क्या होता था, और बहुत प्यारा ऑप्शन है, मैं जब कभी एक इंशाल्लाह आपके पास क्लास कभी लूं, हलाल हलाल फाइनेंस की ऑप्शन, मतलब जो लोग बोलते हैं ना सूद पे पैसे लेने पड़ते हैं, बहुत सारे तरीके हैं पैसे हासिल करने के, इन्वेस्टमेंट हासिल करने के, गैर सूदी तरीके, वो तरीकों में से एक तरीका आपके सामने अभी देखिए। क्या होता था उस जमाने में कि लोग खजूर है, गल्ला है, अनाज है, इसे बेचने में, मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, मान लो ये प्रोडक्ट है, इसका नॉर्मल प्राइस है 1000 रुपए पर पीस, ये जो डब्बा देख रहे हैं ना ऊपर वाला, ब्राउन वाला ऊपर वाला, इसका प्राइस मान लीजिए 1000 रुपए पर पीस है। हा? अब कोई कहता है कि देखो मैं इसके पैसे तुम्हें देता हूं, तुम डिलीवरी 2 साल बाद देना, 1 साल बाद देना, लेकिन 1000 की जगह 800 में, डन। अब बेचने वाले का क्या फायदा है, इनको कैपिटल मिल गया, खरीदने वाले का क्या फायदा है, 1000 रुपए की चीज 800 रुपए में मिल गई, हलाल ट्रांजेक्शन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन असलफा फी शैइन फी कैलि मालूम वो वज़्न मालूम इलाज लि मालूम, जो किसी चीज में एडवांस पेमेंट करता है तो फी कैलि मालूम, उसके लिए एक फिक्स कैल, मतलब एक फिक्स्ड उसका वजन, वो उसकी फिक्स्ड क्वांटिटी हो, वजन हो, वो वजन मालूम, वॉल्यूम उसका फिक्स हो, उसका वजन फिक्स हो, इला अजल मालूम फिक्स पीरियड के लिए हो, फिक्स मुद्दत के लिए हो, मतलब ऐसा आप अगर ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो फिक्स करो क्या बेच रहे हो। अब यहां पर पोजेशन होना जरूरी नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में वो लोग दो दो तीन तीन साल पहले खजूर का पेमेंट करते थे और बताते थे कि खजूर का जो 3 साल बाद डिलीवरी देंगे, लेकिन कौन सी क्वालिटी के खजूर, कितनी कितना वॉल्यूम, कितने किलो, मतलब उस जमाने में जो जो वेट होता था कि कितना वजन और कितने मुद्दत में, 2 साल 6 महीने 8 महीने, साल भर, 2 साल 3 साल तय होता था, और वो खजूर कम भाव में खरीदे जाते थे। वाजे दोनों के लिए हलाल है, बेचने वाले के लिए क्या मामला है, उसको 3 साल के लिए कैपिटल मिल गया, बायर के लिए क्या फायदा है, बायर के लिए मामला ये है कि उसको वो प्राइस मार्केट प्राइस से कम भाव में मिल गया, अल्हम्दुलिल्लाह। Okay, देख रहे हैं आप। ओके, तो हम ये देखते हैं इसके अंदर हिकमत क्या है। हिकमत ये है ना कि इख्तलाफ से बच जाते हैं, झगड़ों से बच जाते हैं, और एक कायदा अल खराजु बिज़मान, जो प्रॉफिट है वो जमानत के साथ है, मतलब जहां पे रिस्क ऑफ लॉस होता है वहीं पे प्रॉफिट हलाल होता है, तो वो प्रॉफिट हलाल हो जाता है हमारा। ओके, हम ये देखकर आगे बढ़ते हैं। वॉल्यूम सी। ओके, अब हम देखते हैं कि कहां पे ये ज्यादा इस्तेमाल है, ये ब्रेक कहाँ किया जाता है, कमोडिटी मार्केट में और शेयर मार्केट में। हाँ, ये चीज, ये कायदा ज्यादा तोड़ा जाता है, लेकिन इस्लाम ने इसकी इजाजत नहीं दी है, ये बहुत बड़ा इकोनॉमिक प्रॉब्लम है। अच्छा, ये देखने के बाद मैंने आपको 4 आइडियाज दिए, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ चारों आइडिया। अगर आपके पास पोजिशन नहीं है तो आप नंबर 1 वादा करके काम चला सकते हो, चलाओ। नंबर 2 अगर आप एजेंट बन जाओ, वकील एजेंट बन के कर सकते हो बिजनेस इंशाल्लाह। थर्ड ऑप्शन ये है कि अगर ऐसी कोई मुश्किल हैवी प्रोडक्ट्स के अंदर के गोडाउन वगैरह, तो इसके अंदर सोल्यूशन ये था। और फोर्थ ऑप्शन है अगर आप बैस सलम करो, कि मिसाल के तौर पर ये मोबाइल का कस्टमर मेरे पास आया और मेरे पास मोबाइल तो है नहीं, मैं उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ, अग्रीमेंट करता हूँ कि मैं तुम्हें 2 मोबाइल 5 मोबाइल 10 मोबाइल 1 मोबाइल फला तारीख को दूंगा इतने में। लेकिन इसके अंदर एक कायदा याद रखिए, बैस सलम में फुल पेमेंट आना चाहिए, फुल पेमेंट आना चाहिए, पार्शियल नहीं आ सकता, ये कायदा है, क्योंकि नहीं तो दैनुन भी दैनिन मना है, कर्जे के बदले में कर्जा मना है, मतलब दोनों तरफ से कर्जा हो। मिसाल के तौर पर अगर मैं किसी से कहूं कि मैं 10,000 रुपए में मोबाइल ले लिया लेकिन बाद में दूंगा पैसे, कोई कहे कि मैं मोबाइल तुम्हारे लिए दे दिया लेकिन बाद में दूंगा, मतलब मोबाइल तुम्हारे लिए, तो ना मुबादल मुबादलतुल माल बिल माल,
जो दोनों चेंज इंटरचेंज ही नहीं है ना, दोनों तरफ से कर्जा है, तो दैनुन भी दैनिन मना है बिल इजमा, उलमा का इत्तेफाक है, इस बारे में हदीस तो ज़ईफ है लेकिन उलमा का इसमें इत्तेफाक है इस मौजू पर। तो यहाँ पे क्या मामला है कि बै सलम के अंदर फुल पेमेंट होना चाहिए, ये कायदा उलमा इकराम ने बताया, ये चार तरीके आपको बताया, अगर आपके पास पोजीशन नहीं है और भी चीजें आपको मिलेगी, लेकिन आप स्टडी करिए इंशाल्लाह ये बात को अपने हालात के एतबार से। आखिरी कंडीशन पे आ रहे हैं, अदमुल जहाला, छठी कंडीशन, मतलब अगर मैं आपसे कहूं मेरी ये जेब में ना, ये जेब में कुछ है, हाँ कुछ है, दिख रहा है ना आपको, कुछ है देखो, 50 रुपए में बेच रहा हूं, चाहिए, अब आपको पता नहीं है कि क्या निकलेगा अंदर से, 50 रुपए में बेच रहे हैं, अब देखेंगे तो 10 रुपए का मास्क निकला, हाँ, और नुकसान हो गया, और कोई हो सकता है कि कोई शख्स, हो सकता है कोई भारी सी कोई चीज निकलती, ऐसा ट्रांजैक्शन इस्लाम में अलाउड नहीं, इसे कहा जाता है बैउल गरर। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बताते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, अन बैउल हसा, ये हसा क्या है, पत्थर फेंक के एक तिजारत होती थी, पत्थर फेंके जिसपे गिर गया, हाँ, या जहां तक गया, ये ऐसे कुछ चीजें उसकी उसकी थी। वान बैल गरर, जो गरर जो है जिसके अंदर अनसर्टेनिटी है, वाज़े नहीं है मामला, मतलब क्या, छठा कायदा क्या है, क्या बेच रहे हो, क्या खरीद रहे हो, क्लियर होना चाहिए। मैंने पैसे दिया तो 10 रुपए दिया, वह मास्क के दिया, हाँ, तो जो चीज के लिए पैसे दिए वाज़े होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, वो अलाउड नहीं है। आपको पता है मिसाल के तौर पर इंश्योरेंस, इंश्योरेंस में क्या है, एक्सीडेंट इंश्योरेंस हो, लाइफ इंश्योरेंस हो, मेडिकल इंश्योरेंस हो, एक्सीडेंट इंश्योरेंस में पता नहीं है एक्सीडेंट होगा नहीं होगा, नंबर वन पता है क्या, नहीं पता है, वाज़े है ये, क्लियर है नहीं है, एक्सीडेंट होगा तो होगा नहीं होगा, होगा तो कब होगा, 25 साल बाद एक्सीडेंट हुआ, 25 साल तक प्रीमियम पे कर रहा है, वाज़े है नहीं है, एक्सीडेंट हुआ तो 100 रुपए का एक्सीडेंट हुआ, 1000 का हुआ, 1 लाख का हुआ, 10 लाख रुपए का नुकसान हुआ, कितना बड़ा एक्सीडेंट हुआ, वाज़े नहीं है, मतलब होगा नहीं होगा वो वाज़े नहीं है, होगा तो कब होगा वाज़े नहीं है, होगा तो नुकसान कितना होगा वाज़े नहीं है। तो यहां ये क्या है, गरर है, इसमें इसमें अनसर्टेनिटी इस्लाम में अलाउड नहीं, क्यों मालूम है आपको, ताकि किसी का ना हक ना लिया जाए, ताकि जो इत्तेफाक है ना, जो भाईचारगी जो है ना, खराब ना हो, खून बहाए जाते हैं पैसों की वजह से, ये खून ना बहे लोगों का, ताकि लोगों में एक दूसरे पे जुल्म ना कर बैठे, तो इसी वजह से ये कायदा है, छठा कायदा, कि जो चीज है वाजे होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, छठा कायदा याद रहेगा इंशाल्लाह, 6 के 6 याद रहने चाहिए। ओके, चलिए हम देखते हैं कुछ डिटेल्स। अल्लाह के रसूल मोहम्मद ने फरमाया, अब्दुल्ला बिन उमर रदल्ला बयान करते हैं, क्या रसूल नहा अन बैइल समर, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम किया कि बेचा जाए समर, फलों को, बैइल सिनार, के फलों को बेचा जाए, हत्ता यब्दुआ सलाहुहा, यहां तक कि उनकी सलाहियत जाहिर हो जाए, नहल बाया वल मुब्दा, बेचने वाले और खरीदने वाले दोनों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, सही बुखारी की हदीस है। अब देखिए, मैंने आपको 3 फोटोज दी, यहां पे आप देख रहे हैं फल आने से पहले ऐसे बड्स आते, बड्स, उसकी सलाहियत जाहिर हुई है, अब ये बड हो सकता है खराब हो जाएगा, हो सकता है कि किसी वजह से खराब हो गया, हो सकता है कोई कौवा वगैरह खा गया, हो सकता है ठंडी की वजह से खराब हो गया, किसी भी वजह से खराब हो सकता है, तो जायज है कि ना जायज है, ना जायज है, हाँ, ये इस स्टेज पे बेचना, कि कोई कहे ये पेड़ पे जितने फल आएंगे ना, ये देखो बड्स दिख रहे हैं ना, मैं बेच रहा हूं, हत्ता यब दुआ सलाह हुआ, यहां तक आके सलाहियत जाहिर हो जाए, उससे आगे का स्टेज है जब बड्स में से इस तरह के बड निकलने लगते हैं, फल नहीं निकले, सलाहियत जाहिर हुई नहीं हुई, अब सलाहियत जाहिर हो गई तब बेच सकते हैं। लोग तो कैसा ट्रांजेक्शन करते हैं मालूम है, इसे बैउल मुआवना कहते हैं, साल की बै, मतलब इस साल में जो भी फसल आएगी ना मैं बेच रहा हूं, अब हो सकता है बंपर फसल आएगी, हो सकता है कि कहत के अंदर फ्लडिंग के अंदर खराब हो जाए, बहुत कुछ हो सकता है, तो लोग ऐसा करते हैं, आज भी करते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इसे मना किया, हराम करार दिया। ये जो मैंने आपको मिसाल दी, एक और मिसाल देखिए, अन इब्न उमर रदिल्लाहु अन्हु, उमर बयान करते हैं, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अन बैल हबलिल हबला, हबलिल हबला, जो हबला है, जो प्रेग्नेंट जानवर है, उसका जो हबल है, जो उसकी जो उसका जो प्रेगनेंसी है, मतलब जो प्रेग्नेंट कैमल के जो कोख में जो बिना पैदा हुआ जो जनीन है, बच्चा है, उसे बेचते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, ये हबला का हबल ये बेचना अलाउड नहीं है, मना किया, क्यों, हो सकता है जुड़वा निकलेंगे, हो सकता है कैसा निकलेगा,
सेहतमंद निकलेगा, अपाहिज निकलेगा, एबदा निकलेगा कि सेहतमंद निकलेगा। कभी कभार ऐसा भी होता है कैंसर वाला लंप होता है, ऐसा लगता है प्रेग्नेंट है और नहीं है प्रेग्नेंट, तो मतलब जरूरी नहीं बच्चा होगा भी अंदर, तो ऐसा बेचने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया क्योंकि इसके अंदर वाजे नहीं है, क्लियर नहीं है। कायदा याद रहेगा आपको इंशाल्लाह, उम्मीद करता हूँ आप ये सब कायदे समझ रहे हैं और याद रखेंगे जिंदगी में। अब इस तरह के कई की तिजारतें हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, जैसे मुलामसा, मुजाबना, मुनाबजा, मुहाकला, मुजाबना और मुहावमा, बैसनी, मुखादरा, ऐसे जैसे माल माल गनीमत जब तक तकसीम ना हो जाए कि भाई मेरा जो भी आएगा मैं बेच रहा हूँ, भाई आने तो दो, क्लियर तो होने दो क्या आया फिर बेचना, मतलब क्या है क्लियर कट होना चाहिए। अब हम देखते हैं इसके अंदर क्या मामला है, जुल्म ना हो किसी पर, किसी का मतलब झगड़े ना हो, ये सब बुनियाद बनती झगड़ों की, खून बहता है, हाँ ऐसा ना हो। अब देखिए क्या होता है कई बार बच्चों के उसमें कभी कभार ऐसा कोई होता है सीक्रेट प्राइज इनसाइड, और ये जो प्राइज अगर बहुत मामूली हो जो मेन चीज से इंटरफेयर नहीं कर रहा है तो इजाजत है भी, लेकिन अगर इंटरफेयर कर रहा है, बड़ा बड़ी चीज है, लोग खास खरीद रहे हैं प्राइस के लिए, मतलब मेन चीज है, तो फिर क्या होगा, ये सीक्रेट क्या है भाई, बताओ क्या है अंदर, सीक्रेट के अंदर क्या है मजहूल, मतलब इसके अंदर करर आ रहा है। हाँ उसी तरह अगर मान लो कि कोई शख्स शॉपिंग कर रहा है और यहाँ पे खास प्राइस रखा गया है कि भाई 1 लाख जैसे ऐसे होता है ना गाड़ी मिलने वाली वगैरह, अब उसके अंदर अगर किसी का परचेस करने में यही नियत है कि मैं गाड़ी के लिए खरीद रहा हूँ, मैं वो एक मिलियन दिरहम का जो प्राइस रखा गया उसके लिए मैं शॉपिंग कर रहा हूँ, तो फिर ये क्या हो गया, ये इसके अंदर एक मामला गलत हो गया। लेकिन अगर वो ऐसी चीज है कि वो किसी के लिए आजमाइश का जरिया बन रहा है तो मकरूह है बेचने वाले के लिए, कभी कभार हराम हो सकता है अगर बहुत बड़ी चीज हो रही है तो, हाँ तो इसको पसंद नहीं किया स्कॉलर्स ने बहुत ज्यादा, लेकिन हमें समझना चाहिए लोग परचेस करने में वाजे हो, क्लियर हो क्यों परचेस कर रहे हैं। इंश्योरेंस की मिसाल मैं आपको दे चुका हूँ और इसके अंदर मैं आपको अभी एक्सेप्शंस बता देता हूँ। कलर का कायदा आप समझ गए, क्लियर होना चाहिए कि भाई मोबाइल बेच रहा हूँ, ये इतने साल इस्तेमाल किया हुआ मोबाइल है, इसके अंदर ये डिफेक्ट है, इसके अंदर ये अच्छा है, क्लियर कट वाजे, अनक्लियर नहीं कि मैं एक मोबाइल बेच रहा हूँ 15,000 में, आप कौन सा मोबाइल बेच रहे हो, कौन सी कंपनी का बेच रहे हो, कितना इस्तेमाल किया हुआ है, ब्रांड न्यू है, ओल्ड है, एक मोबाइल बेच रहा हूँ नहीं चलेगा, ओके इंशाल्लाह। लेकिन इसके अंदर कुछ इस्तिस्ना एक्सेप्शन है, जैसे माइनर गरज कि भाई मैंने आपको 1 महीने के लिए भाड़े पे दिया, अब महीना इस्लाम में 29 दिन का भी होता है, 30 दिन का भी होता है, तो वाजे नहीं है, 29 हुआ कभी 30 हो गया तो चलेगा, थोड़ी अनसर्टेनिटी चलती है, हाँ थोड़ा सा चलता है। अंडा खरीदे, अब अंडा अंदर से अच्छा ही निकलेगा गारंटी नहीं है, कभी खराब भी निकल सकता है अंडा, है ना, तो चलेगा, थोड़ा अनसर्टेनिटी चलेगी। उसी तरह मशकीजे में से पानी पीना, उस जमाने में पीते थे, चार्ज होता था, अब कोई ज्यादा पी लेगा कोई कम पिएगा, चलेगा, उतना वो रेंज चलता है, सही शरा सही मुस्लिम में बात दी गई है। उसी तरह आजकल जो होता है अनलिमिटेड फूड, तो शेख इब्न उसैमीन का फतवा आपकी स्क्रीन पर है, शेख ने इजाजत दी है कि भाई फूड के अंदर एक अंदाजा आता है बेचने वाले को, क्या अंदाजा आता है, एवरेज कितना खा लेते हैं लोग, उनका एवरेज फूड कितना खा लेते हैं, वो अंदाजे से वो चार्ज करते हैं, वो चार्ज बढ़ा भी सकते हैं घटा भी सकते हैं अंदाजे की बुनियाद पर। हाँ शेख इब्न उसैमीन ने कहा कि कोई शख्स अगर बहुत ज्यादा खाना खाता है तो उसको जाके पहले बता देना चाहिए मैं खाता हूँ बहुत ज्यादा, आपको ये ऑफर मुझे देना है तो दीजिए नहीं तो नहीं चाहिए, रजामंदी रहे ताकि कल वो खाना शुरू करे तो सामने वाले को भारी भाई कौन आ गया है मेरे पास खाने के लिए, हा? वैसा भी ना हो जाए। उसी तरह अब मैं आप लोगों को सवाल पूछ रहा हूँ, चलो आप सबके लिए सवाल है, देखते हैं सही जवाब, ये आज का लास्ट है और मैं सिर्फ 3-4 मिनट एक्स्ट्रा लूंगा, 5 मिनट ये चीज के लिए। पोल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ये है कि अगर मान लो पूरा के पूरा पेड़ बेच रहे हैं, फलों की सलाहियत जाहिर नहीं हुई है तो बेच नहीं सकते, आपने दिखा है पूरा के पूरा पेड़ बेच रहे हैं, पूरा के पूरा ऊंट बेच रहे हैं हमल के साथ, मतलब पूरा के पूरा ऊंट विद प्रेगनेंसी, खाली बच्चा बेचे पेट के अंदर वो नहीं चलेगा, लेकिन पूरा ऊंट बेचे या पूरा पेड़ बेचे तो जायज है ना जायज, आपको क्या लगता है, जो भी सही लगता है बताइए 5 सेकेंड्स के अंदर, 5, 4, 3, 2, फर्स्ट ऑप्शन क्या है, हाँ जायज है, सेकेंड ऑप्शन है नहीं जायज है, थर्ड है हाँ पेड़ और फल पकने के बाद ही बेच सकते हैं या ऊंटनी डिलीवरी के बाद बेच सकते हैं, हाँ तो जो भी आपको सही लगता है जवाब दीजिए, 3, 2, 1 एंड पोलिंग रिजल्ट्स आपकी स्क्रीन पर, 65% लोगों ने ये कहा कि हाँ जायज है और वो लोगों का जवाब सही है गलत है, आइए देखते हैं जवाब सही है गलत है, जवाब सही है गलत है देखने के लिए मैं आपको एक कायदा बताता हूँ, ताबे ताबे उन मतलब पीछे वाले के, जिसके पीछे हैं
जो असल जिसके पीछे है हुक्म भी उसके पीछे रहेगा। मतलब क्या, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ भाई, नमाज किसी और की तरफ से नमाज पढ़ सकते हैं क्या, कि मैंने आपकी तरफ से नमाज पढ़ ली, चलेगा? नहीं चलेगा। नमाज आदमी खुद की पढ़ता है, हर कोई अपनी अपनी नमाज पढ़ता है, सही है कि गलत है? अब आप में से कोई है जो, या अभी वक्त नहीं है, तो जो हज बदल करने गए, हज बदल जो करते हैं उसके अंदर तवाफ भी करते हैं, तवाफ के बाद की दो रकात भी है, वो दो रकात किसके तरफ से हुई, जिसके तरफ से आप हज कर रहे हैं उनके तरफ से वो दो रकात हुई। अब हज बदल कर सकते हैं उसके अंदर वो दो रकात किसी और की तरफ से आप पढ़ रहे हैं, लेकिन वो दो रकात ऐसे ही कोई बोले नहीं अभी मैं अपने अब्बा की तरफ से नमाज, अब्बा आप नमाज में पढ़ो, मैं आपकी नमाज पढ़ लिया, चलेगा? नहीं चलेगा। लेकिन हज बदल के अंदर चलता है ना, चलता है हज बदल। कोई बुजुर्ग है जा नहीं सकते हैं, उनके लिए कोई और हज करने गए हैं, कर सकते हैं इंशाल्लाह। मतलब एक बड़े के अंदर एक छोटी की इजाजत, वो बड़े के हुक्म में होता है, जो छोटा वो बड़े के अंडर में है तो उसका हुक्म भी उसके अंडर में होता है, अताबे ताबेउन। तो हम क्या देखते हैं कि इसके अंदर जायज है, मतलब ये सलाहियत जाहिर नहीं भी हुई है तो भी बेच सकते हैं, पेड़ बेच रहे हैं तो पेड़, सिर्फ फल बेच रहे हैं तो जायज नहीं है, फल क्लियर नहीं है, लेकिन पेड़ बेच रहे हैं, अब इसके अंदर छोटा माइनर मामला है, चल जाएगा। उसी तरह पूरा ऊंट बेच रहे हैं तो प्रेगनेंसी जो भी है वो तुम्हारा, चलेगा, नो प्रॉब्लम। हाँ, ये बात याद रखते हैं। अच्छा, इसमें कुछ एक्सेप्शन में एक तीसरा एक्सेप्शन ये है कि अनलिमिटेड सर्विसेज में, खिदमात में, जैसे मिसाल के तौर पे कॉल्स अनलिमिटेड का ऑफर होता है, डेटा अनलिमिटेड है, वो ऑफर जायज है, या जिम की मेंबरशिप अनलिमिटेड। अब कोई है जो आया ही नहीं महीने भर में एक्सरसाइज करने, और कोई है सुबह शाम आ रहा है एक्सरसाइज कर रहा है, तो चलेगा। मेंबरशिप के अंदर उतना एवरेज लोगों को समझ में आता है। तो आज हमने ये सारे कायदे देखे, 3 मिनट एक्स्ट्रा हुई। अब यहाँ पे अहम बात, हम लोग हो सकता है कि इस टाइप का, ये जो हमने 2 सेशन हुए, शेख उबैद ने लास्ट वीक लिया और मैंने आज का लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह कई लोगों ने बहुत इंटरेस्ट से ये कोर्सेस, ये वर्कशॉप को फॉलो किया। कोई चीज़ आपको समझ में ना आई हो तो आप हमारे इस नंबर पे भेजें, शेख अरशद मोहम्मदी इस नंबर को हैंडल करते हैं। मैं भी ट्राई करूंगा कि जो सवाल मुझसे रिलेटेड है मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा, और शेख उबैद से भी हम लोग रेफर करके उनसे बात सवाल के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। सवाल जवाब के लिए वक्त तो नहीं बचा है, मैं क्लास और एक्सटेंड करना नहीं चाहता। तो 9588888826 जो आई प्लस टीवी का हेल्पलाइन नंबर है मशहूर, 9588888826, इस पर व्हाट्सएप करें अपने सवाल, तिजारत के इस्लामी उसूल के सवाल जो ना समझ में आया हो, आप इसी नंबर पे व्हाट्सएप करें, 9588888826। दूसरी चीज, आप में से जो लोग हमारे साथ रजिस्टर्ड नहीं है तो आप अपना नंबर जरा वहां भेज दें। क्यों? 2 वजह से। नंबर 1, कि हम इसका इंशाल्लाह एग्जामिनेशन बनाएंगे, तकरीबन 1 हफ्ता लगेगा, आपको वीडियो भी मिलेगी इंशाल्लाह, शेख उबैद की भी वीडियो और मेरी वीडियो, दोनों वीडियोस आपको मिलेगी इंशाल्लाह, जो आप रिवीजन के लिए देख सकते हैं, नोट्स पढ़ सकते हैं और अपने एग्जाम ऑनलाइन दे सकते हैं, जिसके बाद आपको पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिल सकती है इंशाल्लाह। लेकिन ये आपको तकरीबन 1 वीक के बाद ये एग्जाम मिलेगा, होपफुली इंशाल्लाह तकरीबन 1 वीक के अंदर आपको मिल जाएगा। आपका नंबर रजिस्टर्ड है तो, और रजिस्टर्ड नहीं है तो हम आप तक कैसे पहुंचाएंगे, क्योंकि ये लिंक तो कई ग्रुप्स में पहुंचा है। तो अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो अपना फोन नंबर इसमें रजिस्टर कर ले, 9588888826 पर, ओके इंशाल्लाह। आखिरी चीज, अगर आगे हम इस टाइप का प्लान करें कि हम तिजारत के इस्लामी उसूल पे, ये तो वर्कशॉप था, इसमें कुछ चीजें आ सकती है, एक फुल कंप्लीट कोर्स अगर प्लान करते हैं तो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपका नंबर रहेगा तो हम आपको इतला पहुंचा पाएंगे इंशाल्लाह। इस चीज के साथ मैं आज की क्लास खत्म करता हूँ, सभी तारीफ अल्लाह की जिसके फजल एहसान से हमने बातें अटेंड की। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब जो बातें कही गई 6 पॉइंट्स याद रखिए इंशाल्लाह, जिंदगी में जब तिजारत खरीदो फरोख्त करें तो दिमाग में रन करें 6 पॉइंट्स पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं इंशाल्लाह। और ये पावर पॉइंट भी आपको मिलेगा, आपके जो रजिस्टर्ड लोग हैं उनको ये पावर पॉइंट तो इंग्लिश का जल्दी मिल सकता है, रेडी है, और इसका रोमन ट्रांसलेशन भी हम लोग करा के इंशाल्लाह भेजने वाले हैं इंशाल्लाह, तो रोमन में भी नोट्स मिलेगी इंशाल्लाह। और नंबर मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 9588888826, हाँ प्लस 91 स्टार्टिंग में लगा लीजिए, व्हाट्सएप करना है आपको इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर। आप सबको मैं दावत एक और दे रहा हूँ कि हमारे कल रात 9 से 10:30 मैं एक और वर्कशॉप पढ़ा रहा हूँ, सलाह वर्कशॉप के अंदर कम टू सक्सेस, कामयाबी की तरफ आओ। ये वर्कशॉप में पूरा नमाज का तरीका 2 क्लासेस में पढ़ाया जाएगा, कल की क्लास संडे की और नेक्स्ट संडे, यानी कि 2 संडे की क्लासेस है। अगर आप इसमें ज्वाइन नहीं है तो ज्वाइन कर सकते हैं, हमारा एक बड़ा कोर्स भी है, स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन कोर्स मुस्तकिल चल रहा है, उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। कल सुबह एक और क्लास है मेरी, सुबह 11 बजे, जिसके अंदर मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस ऑन तौहीद में पढ़ा रहा हूँ, सुबह 11 से 1, अगर आप उसमें भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जज़ाकअल्लाह खैर।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सुभान अल्लाह व बिहमदिका व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।